In the name of Jesus Christ, our Lord, we ask this prayer. Amen and amen. We're saying this one. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after. Amen. Oh, one thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty, the beauty of the Lord, to inquire in His temple, the temple of the Lord, to behold the beauty, the beauty of the Lord, to inquire in His temple, the temple of the Lord. The temple of my Lord, to behold the beauty of the Lord, to inquire in His temple of the Lord, to behold the beauty, just beauty of my Lord, to inquire in His temple. The temple of my Lord, to behold the beauty of the Lord, to inquire in His temple, the temple of my Lord, to behold the beauty. The temple of my Lord, to be. Oh, I praise You, and I'll inquire in Your temple, and I'll inquire the beauty in Your temple. Temple, a temple of the Lord, to behold the beauty of my Lord, to inquire in His temple. The temple of the Lord, to behold the beauty, just the beauty of my Lord, to inquire in His temple, the temple of my Lord, to behold the beauty, the beauty of the Lord, to inquire in His temple. The temple of the Lord, to behold the beauty. Oh, hallelujah! In your temple, oh, I'll inquire in your temple. That is what I want tonight, Lord. Hallelujah! To be in your temple, Lord, to inquire in your temple, to stand in your presence. Oh, hallelujah. Oh, Lord, hallelujah. The beauty of the Lord.
Moment to praise you, Lord. We praise your holy name in your temple, just in your temple of the Lord, to behold the beauty, just the beauty of the Lord. Hallelujah. One thing have I desired, to inquire in your temple, to stand in your temple, and to praise your holy name. Lift your name on high. Hallelujah. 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 Of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we praise your holy name. Hallelujah. Amen and amen. Thank you, Jesus. To stand in your temple. Oh, that's what I'm doing tonight, Lord. Run to your temple. Run to this house. Run to the banqueting table. And your banner over me is now. Hallelujah. Glory to your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Inquire in the temple. In the temple of the Lord. Oh, we praise you. Oh, we praise you, Lord. Hallelujah. You behold the beauty. The beauty of the Lord, to inquire in his temple, the temple of my Lord, in this pyramid temple, the secret passages, hallelujah, an entrance into the holiest of holies. Oh, hallelujah, we praise your holy name, just to walk with you, just to walk with you in your presence, hallelujah. Oh, we praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. May your name be praised. Oh, we praise you. We praise you. We worship you. We lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. To receive all glory and honor and power and mercies and riches and grace. Hallelujah. You behold the beauty. Oh, Lord, I praise you. You are the most beautiful thing on the face on this earth and in heaven and everywhere, Lord. Oh, we thank you. We praise you. Show us our name in the family album. May your name be praised. Just having an entrance into the holiest. Oh, we praise you. We praise you. We worship you, Lord. We praise you. Amen. Amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. To behold the beauty of the Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. May your name be praised. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we thank you, Father. Hallelujah. Amen and amen. Just the beauty of the Lord. To inquire in his temple. In the temple of the Lord. Amen. Amen. Amen and amen. How many want to say a hello, hallelujah to Jesus? Amen.
God really bless you. God bless you tonight. And there's a hallelujah from the other side. Amen. And he says a hallelujah and a hello to you. And you say, hello, Jesus. My Lord Jesus, I've come here. Come here in your temper just to praise your holy name. Thank you, Father. May your name be praised. I know all things are possible because you and I makes everything possible. Amen and amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen and amen. The boss of the riders is moving here. Amen. And he's seeing his brand go by. Hallelujah. Thank you, Jesus. May the name of the Lord be praised. If somebody wants to be set free tonight, may God set him free. Amen. Amen. Let the spirit of liberty strike his heart. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, to behold the beauty, just the beauty of the Lord. To inquire in his temple, the temple of the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Amen and amen. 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 God really bless you tonight. You turn over to 2 Kings chapter 2. Dusra Raja, uska dusra adhyay. And I'm reading from verse 1 to verse 11. Main pehli 11 ayatein padh raha hoon. And it came to pass when the Lord would take up Elijah into heaven by a whirlwind. Elijah went with Elisha from Gilgal. Elijah said unto Elisha, tarry here, I pray thee, for the Lord hath sent me to Bethel. Elisha said unto him, as the Lord liveth and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they went down to Bethel. And the sons of the prophets that were at Bethel came forth to Elisha and said unto him, knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today? And he said, yea, I know it. Hold ye your peace. And Elijah said unto him, Elisha, tarry here, I pray thee, for the Lord hath sent me to Jericho. And he said, as the Lord liveth and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they came to Jericho, and the sons of the prophets that were at Jericho came to Elisha and said unto him, knowest thou that the Lord will take away thy master from thy head today? And he answered, yea, I know it. Hold ye your peace. Elijah said unto him, tarry, I pray thee, here. For the Lord hath sent me to Jordan. And he said, as the Lord liveth and as thy soul liveth, I will not leave thee. And they too went on. And 50 men of the sons of the prophets went and stood to view afar off. And they too stood by Jordan. And Elijah took his mantle and wrapped it together and smote the waters, and they were divided hither and thither, so that they too went over on dry ground. And it came to pass when they were gone over that Elijah said unto Elisha, ask what I shall do for thee, for I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. And he said, thou hast asked a hard thing. Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be so unto thee, but if not, it shall not be so. And it came to pass, as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and parted them both asunder. Elijah went up by a whirlwind into heaven. Sweet Jesus, these words are already anointed. Just anoint them to our hearts tonight as we've come here to meditate on thy word. In the name of Jesus Christ, we ask this prayer. Amen. Amen. You all can be seated. आप लोग सब बैठ सकते हैं. We have
covered quite a lot from this message of the rapture. इस संदेश जिसका नाम स्वर्गारोहण है उसमें से हमने काफी हिस्सा देख लिया है. And now we have come to the subject of the six raptures. और अब हम आ गए हैं छह raptures वाले विषय पे. And we've seen that there were three in the Old and three in the New Testament. और हमने इस बात को देखा तीन पुराने ऐदनामे में और तीन नए ऐदनामे में थे. And our Lord Jesus Himself is the keystone. हमारे प्रभु यीशु मसीह स्वयं मुख्य आधार हैं. So number one is Enoch. So सबसे पहला जो प्रथम है वो हनोक है. Number two is Elijah. दूसरा एलिया है. Then our Lord Jesus. फिर हमारे प्रभु यीशु मसीह. Then the Old Testament saints. फिर पुराने ऐदनामे के संत. Then the New Testament saints. फिर नए ऐदनामे के संत. And then Moses and Elijah. और फिर मूसा और एलिया. By the way, there's a small announcement. You can pass it on to others. मैं आपके सामने घोषणा करना चाहता हूँ. आप दूसरों को तो इस बात को बता सकते हैं. That on 21st July, I think that is 21st, which is Saturday. 21 July, जो कि शनिवार का दिन है. Will be the date for the baptism. वो दिन है बपतिस्मे का. So if there is people who have got candidates, you can make them ready. तो आप लोग जिनके पास candidates हैं उनको तैयार करें. And let them meet me before that time. और उस समय से पहले मुझसे मुलाकात करें. So God really bless you. खुदा आपको बड़ी बरकत दे. And we already have quite a list of people with us. और हमारे पास बहुत लंबी फहरिस्त है लोगों की. I mean, people there who are ready to be baptized. लोग जो कि तैयार हैं बपतिस्मे के लिए. So I would just say that you please be prepared and be ready. तो मैं कहूँगा आप तैयार रहिए. And you minister brothers who are going to minister the word, please tell them. और आप जो सेवक भाई जो जाके सेवकाई करते हैं उनको बता दें. 21st July. 21 जुलाई. So God really bless you. खुदा ना आपको वास्तविक रूप में बड़ी बरकत दे. Today is 3rd July. आज 3 जुलाई है. And tomorrow is the 4th July. और कल 4th जुलाई है. And I believe on 4th July he preached masterpiece. और 4th जुलाई को उन्होंने प्रचार किया सर्वोत्तम रचना. I may be mistaken. शायद मैं गलती कर सकता हूँ. I think 5th July, yes. 5 जुलाई को प्रचार किया था. Because 4th July is the Independence Day. ये 4th जुलाई है जो वो है आजादी वाला दिन. Where Thomas Jefferson signed the Declaration of Independence. जबकि थॉमस जेफरसन ने उस Declaration of Independence को साइन किया. From whose came name came Jeffersonville. जिस नाम से निकल के आया Jeffersonville. And how he saw the preview of the bride. और कैसे on that day. और उस दिन कैसे नबी ने उस दुल्हन की पूर्व छाया को देखा. And I think it was this day he saw it. और ये था वो दिन जिस दिन नबी ने उसको देखा था. The preview of the bride. दुल्हन की पूर्व छाया. How he saw them marching on the tune of onward Christian soldiers. कैसे देखा कि यीशु के सिपाही वाली धुन पे वो चलते चले जा रहे हैं. And how after some time they went up. और कैसे थोड़ी समय के बाद ऊपर चले गए. Amen. Amen. So you got to walk a little while. आपको थोड़ी देर चलना है. But after that there's a going up. लेकिन उसके बाद ऊपर जाना है. And that's why we are here talking about this rapture. और इसलिए हम यहाँ पर हैं इस rapture के विषय में बातचीत करने के लिए. Now and then something will just peep out. और आप पाएंगे कि इन दिनों में कुछ चीज निकल के आएगी. I'm saying while I'm preaching the message. जब मैं संदेश प्रचार कर रहा हूँ. Now and then something will come out. इसी के बीच में आप पाएंगे कोई चीज निकल के आएगी. And you got to catch it. और आपको उसको पकड़ना जरूरी है. Because that's your trail. क्योंकि ये आपकी राह है. The trail to Sabino. वो आपकी राह है सबीनो के लिए. The trail to the third pole. वो राह तीसरे खिंचाव के लिए. You need to catch your trail. आपको अपनी राह पकड़ना जरूरी है. Because he said, I will ride this trail. उन्होंने कहा मैं इस सवारी को दोबारा करूंगा. It's not just a ride. ये केवल सवारी नहीं है. There's a way he will ride. एक राह में होते हुए वो सवारी करेंगे. You need to know what the trail is. तो आपको जानना जरूरी है कि राह क्या है. There's a trail of the serpent. एक सर्प की राह है. And there's a trail which the Lord rides. और एक रास्ता है, एक राह है जिसमें प्रभु यीशु मसीह सवारी करते हैं. Amen. Amen. And you and I need to follow that trail. और आपको और मुझे उस राह का अनुकरण करना जरूरी है. So God really bless you. खुदा आपको वास्तव में बड़ी बरकत दे. We covered quite a lot on Enoch. अनोक के विषय में हमने बहुत ज्यादा देखा है. And we went into the genetics. और हम जीवांश विज्ञान में गए. And saw in the book of the family album. और हमने परिवार एक एल्बम वाली पुस्तक में देखा. The book of generations. जो वंशावलियों की पुस्तक है. And how the genes were silent for six generations. कैसे छह पीढ़ियों तक जो जीवांश है वो सन्नाटे में है. I'm just recapping what we just saw. जो हमने देखा मैं उसको केवल दोहरा रहा हूँ. And now. और अब. In the last days, in the seventh generation. अंतिम दिनों में सातवीं पीढ़ी में. Those genes come alive again. वो जीवांश दोबारा जी उठते हैं.
which were in Adam, जो कि आदम में थे, which were in second Adam, जो कि दूसरे आदम में थे, coming up alive in the bride, दुल्हन में होते हुए जीवित उठते हैं. This bride is a very mysterious woman. ये दुल्हन जो है वो बहुत ही भेदपूर्ण दुल्हन है. And nobody knows, और कोई नहीं जानता, from where she came and where she goes, कहां से वो आती और कहां को जाती है. Nobody knows about her origin. कोई भी उसके मूल को नहीं जानता. Only she knows it. केवल मात्र वो जानती है. And nobody knows about her mystery. और उसके भेद के विषय में कोई नहीं जानता. Everybody in the world is trying to find out. संसार में हर एक कोई कोशिश कर रहा है इसको ढूंढने की. But they are not able to find it out. लेकिन इसको ढूंढ नहीं पा रहे. Dan Brown called it the Holy Grail. और Dan Brown ने इसको कहा पवित्र ग्रेल. I mean the epitome of mystery which somebody wants to catch. Epitome. The summit of any mystery which somebody wants to attain. भेद की चरम सीमा अगर कोई उसको पकड़ पाए. Is to find out who this woman is. वो पाना ये है कि ये दुल्हन ये स्त्री है कौन. And they are not yet able to find it. और वो उसको पा नहीं पा रहे. They concocted a story on Mary Magdalene. मरियम मगदलीन को लेकर उन्होंने कहानी बना डाली. But they don't know that is nonsense. लेकिन वो जानते नहीं ये सब बकवास है. There is a real bride. एक वास्तविक दुल्हन है. Amen. And Da Vinci didn't preach on that. और Da Vinci ने इसके ऊपर लेकर प्रचार नहीं किया. But there is somebody else. लेकिन कोई और है. She is hiding somewhere. वो कहीं छुपी हुई है. I tell you behind the stairs. मैं आपको बताना चाहता हूँ सीढ़ियों के पीछे. That's what the scripture says. यही तो वचन कहता है. She is the mystical body of Christ. ये मसीह की भेद से भरी हुई दुल्हन है. And all these meetings and everything we are doing is for this bride. और ये सभाएं और जो कुछ हम कर रहे हैं ये सब कुछ इस दुल्हन के लिए है. Now you have to get out of this flesh. अब आपको इस देह से बाहर निकलना अवश्य है. And try to catch the spiritual side. और आत्मिक हिस्से को पकड़ना जरूरी है. अब ये भूल जाइए मैं चश्मा पहना हूं, मेरे इस कमीज का क्या रंग है. अभी पसीना बहुत आ रहा है, आज ह्यूमिडिटी बहुत है, बारिश भी हुई, धूप भी हुई, इसलिए पसीना बहुत है. आई मीन ट्राई टू फॉरगेट ऑल दैट. इन सब चीजों को भूल जाइए. कम आउट ऑफ दैट फिजिकल रेल. इस भौतिक अयाम से बाहर निकलिए. एंड ट्राई टू एंटर अनदर रेल. और एक और अयाम में प्रवेश करने की कोशिश करिए. वेयर ऑल थिंग्स आर पॉसिबल. जहां सब कुछ संभव है. Try to discover this bride. इस दुल्हन को खोजने की कोशिश करिए. Because if you are the bride, you will discover her. क्योंकि अगर आप दुल्हन हैं तो आप इसको खोज लेंगे. Yeah, you will find it. आप उसको ढूंढ लेंगे. And then when you do that, और जब आप ये कर लेंगे, your days will change. आपके दिन बदल जाएंगे. Amen. Amen. And now we are coming to the time. और हम उस समय में आ रहे हैं. When the days are numbered. जब दिन गिने गए हैं. And we are moving in a time machine now. और अब हम समय की एक मशीन में बढ़ रहे हैं. Just being pulled in a parallel dimension. एक समानांतर आयाम में हम खींचे जा रहे हैं. To experience eternity before we go into eternity. ताकि अनंतता को हम महसूस करें इससे पहले कि अनंतता में जाएं. Notice. ध्यान दीजिए. 50 sons of the prophet stood at Jordan. यर्दन पे 50 नबियों के पुत्र वहां खड़े थे. But nobody saw the rapture of Elijah. लेकिन किसी ने भी एलिया के रैप्चर को देखा नहीं. None of them saw the chariot of fire. उनमें से किसी ने भी अग्नि में रथ को नहीं देखा. How do you say that, brother Ashish? आप कैसे कहते हैं इस बात को भाई आशीष? Those same 50 sons of the prophet told Elijah later on. उन्हीं 50 नबियों के पुत्रों ने बाद में एलिशा को बताया. Oh, he must have gone somewhere. Oh, वो कहीं गया होगा. We will go and find him. हम जाके उसको ढूंढेंगे. If they would have witnessed the going home of Elijah. अगर उन्होंने देखा होता और अपनी आंखों से अगर वो चश्मदीद गवाह बनते उस एलिया के जाने का. If they would have seen that chariot. अगर उन्होंने उस रथ को देखा होता. They wouldn't have asked that question. तो वो ये सवाल पूछते नहीं. That means. इसका अर्थ ये है. That unseen was open only for two. कि वो अदृश्य केवल मात्र दो के लिए खुला. It was not open for the spectators. दर्शकों के लिए नहीं खुला. The Bible is very specific when it describes the rapture of Elijah. Bible बहुत ही खास है जब वो एलिया के रैप्चर का उल्लेख दे रही है. It says the 50 sons of the prophet sat on the bank of Jordan. लिखा है वहाँ पे कि जो 50 नबियों के पुत्र हैं वो तट पे बैठे हैं यर्दन के. As if they are taking their seats as spectators. ऐसा लगता है जैसे वो श्रोतागण बनकर के वहाँ पे श्रोताओं के रूप में वहाँ बैठे हैं. They have this revelation. उनके पास ये मुकाशवा है. Today Elijah will be raptured. आज एलिया का रैप्चर होगा.
They knew that. वो इस बात को जानते थे. They knew today is the day when he will be caught away. वो जानते थे आज वो दिन है जब वो उठा लिया जाएगा. So they want to see it. So वो उसको देखना चाहते हैं. And they continue on till Jordan. और यर्दन तक के वो आए. But when Jordan was parted. लेकिन जब यर्दन फटा. They couldn't cross that. वो उसको पार नहीं कर पाए. God bless you, my brother. The rapture is on the other side. Rapture to Yardan ke paar hai. Rapture is after an opening. Rapture ek khulase ke baad hai. They couldn't follow Elijah and his believing church. That is Elisha. वो एलिया और एलिया के जो विश्वास करने वाली विश्वासी कलीसिया है जो कि एलिशा है उसका अनुकरण नहीं कर पाए. They stop short. वो रुक गए पहले ही. They couldn't follow Elijah in the opening of the waters. वो एलिया का अनुकरण नहीं कर पाए उस पानी के खुलासे में. Because that opening was before the going. क्योंकि वो खुलासा जाने से पहले स्वर्गारोहण से पहले था. Amen. And when the unseen dimension opened. और जब अदृश्य यान खुला. When the chariot of fire came. जब अग्नि में रथ आया. Only Elisha saw it. केवल एलिशा ने उसको देखा. Because. क्योंकि. Because very nice photograph. बहुत ही प्यारी तस्वीर. Only Elisha saw Elijah. केवल एलिशा ने एलिया को देखा. Because क्योंकि Elijah had told Elisha. क्योंकि एलिया ने एलिशा से कहा था. If you can see me going. अगर तू मुझे जाते हुए देख ले. 50 sons of the prophet couldn't see him going. नबियों के जो 50 पुत्र वो उसको जाने को देख नहीं पाए. They couldn't see the chariot of fire. वो उस अग्नि में रथ को नहीं देख पाए. Otherwise, the robe would belong to them also. नहीं तो चादर उनके लिए भी हो जाती. But the robe belongs only to that one. लेकिन चादर केवल मात्र उसके लिए है. Who saw the rapture? जिसने रैप्चर को देखा. In short, सारांश में, only Elisha saw it. केवल एलिशा ने इसको देखा. The one who would be, taking over the ministry. वो जो कि सेवकाई को आगे लेगा. The one who would carry over the ministry. जो कि आगे सेवकाई को लेके जाएगा. The one who would carry over the ministry in the second ride. दूसरी सवारी में जो सेवकाई को करेगा. Finish the commission of Elijah. एलिया के जो कार्यभार है उसको समाप्त करेगा. The threefold commission. तीन मुखी कार्यभार. Anoint Jehu. ताकि येहू का अभिषेक करे. Anoint Hazael. हजाएल का अभिषेक करे. That part of the mystery would be done by Elisha. ये वाला जो भेद का हिस्सा है वो एलिशा के द्वारा होगा. And he's only Elisha. और ये केवल मात्र एलिशा है. Whose eyes were open to see that. जिसकी आंखें खुल गई इन चीजों को देखने के लिए. Now I want to tell you, brother. अब मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे भाई. That unseen opens only for the believer. ये अदृश्य केवल मात्र विश्वासी के लिए खुलता है. And not for the rest. और बाकियों के लिए नहीं. People will sit right here in the meeting. लोग बाग यहीं पर सभा में बैठेंगे. And nothing will happen. और कुछ नहीं होगा. And there will be others. और बाकी होंगे. Where lot will happen. जहां बहुत आयत से होगा. When they can see something like this. जबकि वो कुछ इस प्रकार का देख पाएं. Michael telling Gabriel. मीकाएल जिब्राइल से कहते हुए. Open his understanding. इसकी समझ को खोल दे. Others will be hearing music. बाकी लोग तो संगीत सुन रहे होंगे. Others will be hearing somebody preaching. बाकी जो है किसी को प्रचार करता सुनेंगे. Others will be seeing angels. बाकी लोग दूत देखेंगे. Others will be seeing that light moving in the pews. बाकी लोग देखेंगे कि वो रोशनी कैसे कतारों में घूम रही है. Others will be seeing an angel talking and ministering to them. बाकी लोग देखेंगे कि दूत कैसे उनके सेवा टहल कर रहा है, उनसे बातचीत कर रहा है. An angel would come and say, "Do you understand what you hear?" और दूत आगे कहेगा, क्या तुमने समझा जो तुमने सुना? And then Michael would say, और तब मीकाएल कहेगा, Gabriel open his understanding. जिब्राइल इसकी समझ को खोल दे. Make him understand what is being preached from the pulpit. इसको समझा दे कि मंच से क्या प्रचारा गया है. Transport him. इसको स्थानांतरित कर दे. Translate him. इसको बदल दे, रूपांतरित कर दे. Transfigure him. इसको रूपांतरित कर दे. Take him another realm. इसको एक और आयाम में ले जा. Amen. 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 That's the age we are in now. ये वो युग है जिसमें हम आए अब. So when we are preaching rapture. So जब हम स्वर्गारोहण का प्रचार कर रहे हैं. It never happened with me that I've been taking a subject and I had to interrupt and take it in an interrupted way.
और इस कभी ऐसा नहीं हुआ जबकि मैं इस संदेश का प्रचार कर रहा हूं तो मुझे when I picked up any subject I didn't have to interrupt and lose some Tuesdays and then come on one Tuesday and not come one ऐसा नहीं हुआ कि जब मैं विषय को उठाया मैंने बाकी विषय को मुझे बीच में रुकना पड़ा लेकिन ये खास विषय ऐसा है जिसमें कि मुझे कुछ मंगलवार को छोड़ना पड़ा रुकावट आई बीच में और फिर आगे हम बढ़े yeah so it has been in a sort of a was a patchy manner तो मैं बताना चाहूंगा कि ये खानों में रखा गया संदेश I don't know why the Lord is doing it मैं नहीं जानता खुदा ऐसा क्यों कर रहे हैं He's leaving the rest to you वो बाकी आप पे छोड़ रहे हैं connect those patches ताकि आप इन टुकड़ों को जोड़ लें What was said on that meeting? उस सभा में क्या कहा गया What था? Is said now? अब क्या कहा जा रहा है? What was said on that Tuesday? उस मंगलवार को क्या कहा गया था? The Holy Ghost needs to connect up. पवित्र आत्मा जरूरी है कि उसको आके जोड़े. When it connects up in your mind. और जब आपके विचारों में इस बात को जोड़ता है. And the Holy Ghost shows you the connections. और पवित्र आत्मा को आपको आके जोड़ दिखाता है. That is the time you receive the rapturing grace. ये वो समय जब आपको उड़ने वाला अनुग्रह मिलेगा. Can you say amen? क्या आमीन कहेंगे आप? Sit down, please. God bless you. कृपया बैठ जाइए. खुदा बड़ी बरकत दे आपको. Amen. Amen. So we are now seeing the second rapture. So अब हम देख रहे हैं दूसरा rapture, which is the rapture of Elijah, जो कि एलिया का rapture है. Before we see the rapture of Elijah, इससे पहले कि हम एलिया का rapture देखें, let us also see the characters Enoch and Elijah had. आइए उन चरित्रों को भी देखें, जो कि एलिया और हनोक के थे. They were those kinds who used to be aloof from the society. ये उस किस्म वो किस्म थे जो कि बाकी समाज से अलग और अकेले रहते थे. I got that book of Jasher. मेरे पास याशर की पुस्तक है. Some brother gifted me. किसी भाई ने मुझे गिफ्ट किया. And when I read the book of Jasher, और जब मैंने याशर की पुस्तक को पढ़ा, and saw the rapture of Enoch there, और वहाँ पर हनोक के रैप्चर को देखा, of course I'll be very honest. I don't believe many things. I mean, some part of it. मैं आपके सामने बड़े ही ऑनेस्टली कहना चाहता हूँ, बड़े ही फराग दिल से कहना चाहता हूँ कि उसमें कई हिस्से को मैं विश्वास नहीं करता. But there's some which is right, very good. कुछ है जो कि बहुत ही अच्छा है. The reason Enoch got raptured was he walked with God. जिस कारण से हनोक का रैप्चर हुआ वो ये था कि वो खुदा के साथ चलता रहा. And just before anybody got raptured, anybody would mean Enoch, Elijah. और इससे पहले किसी का रैप्चर हो और किसी का भी किसे मेरा मतलब है हनोक का एलिया का एंड देन जीसस इंडिविजुअल्स और फिर यीशु मसीह जो व्यक्तिगत हैं एवरीवन हैड अ वेरी इंटीमेट पर्सनल रिलेशनशिप विद गॉड और इनमें से हर एक का यीशु खुदा के साथ एक बहुत ही खास गहरा संबंध था लेट्स टेक आवर लॉर्ड जीसस आइए अपने प्रभु यीशु मसीह को लें ही कुडंट लीव द फादर वो पिता को छोड़ नहीं सका I can do nothing. मैं कुछ नहीं कर सकता. Till the Father shows me. जब तक पिता मुझे दिखाना दे. He will be in a constant fellowship with the Father. पिता के साथ एक लगातार होने वाली एक वो संगति में बना रहता था. What about Elijah? एलिया के बारे में क्या? Before whose presence I stand. जिसकी मौजूदगी के सामने मैं खड़ा रहता हूँ. These are the two olive branches. ये दो जैतून की डालियां हैं. They stand before the Lord of the whole earth. जो कि पूरे पृथ्वी के जगत के खुदा के सामने खड़े रहते हैं. Just laying in His presence. केवल मात्र उसकी उपस्थिति में बने रहते हैं. They have separated themselves from the world. उन्होंने अपने आप को संसार से जगत से अलग कर लिया. And God has been gracious enough to them. और खुदा उनके पास अति अनुग्रहकारी रहा है. Elijah is most rugged man. एलिया बहुत ही ठुर्रा मनुष्य है. And he has made himself aloof from society. और उसने समाज से अपने आप को अलग थलग कर लिया है. I don't know whether he has a family. मैं नहीं जानता कि उसका अगर परिवार है. There's no mention in the Bible. बाइबल में इसका कोई विवरण नहीं है. It just says Elijah the Tishbite. वहाँ केवल लिखा हुआ है एलिया जो कि तिशबी है. So definitely he must have some daddy and mommy. तो जरूरी बात तो यह है उसको एक माता पिता होना चाहिए. But I don't find Elijah going and visiting them. लेकिन मेरे को दिखता नहीं एलिया जाके उनसे मुलाकात कर रहा है. Maybe they had died. शायद वो मर चुके हैं. I don't know. There's no history on that. इस पे कोई इतिहास नहीं है. But I don't find him going and taking care of his family. लेकिन मैं देखता नहीं कि जाकर के वो अपने परिवार की देखरेख कर रहा है. I don't know whether he has a family. मैं नहीं जानता उसका परिवार है भी कि नहीं. Is that right? But Enoch had a family. लेकिन हनोक का एक परिवार था. Yet with his family he walked with God. फिर भी परिवार में होते हुए भी वो खुदा के साथ चलता रहा. Somehow he discovered a way. किसी तरीके से उसने एक रास्ते को एक मार्ग को खोज लिया. That even after being a family man he could walk with God. यहां तक कि एक परिवार एक मनुष्य होने के बाद भी वो खुदा के साथ चल पाया.
And I want to show you our Lord Jesus. मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अपने प्रभु यीशु मसीह को. He also walked with the Father. वो भी पिता के साथ चलता रहा. 24 hours. 24 घंटे. My meat is to do the will of the Father. मेरा भोजन ये है कि अपने पिता की इच्छा को पूरा करूँ. Finish the work while it is day. और जब कि दिन है मैं सारे कार्य को समाप्त कर लूँ. I am the light. मैं रोशनी हूँ. I am the shepherd. मैं ही चरवाहा हूँ. Who told him that? किसने उसको ये बताया? The Father. पिता ने. And what the father told him he was, he started confessing it. और जो पिता ने बताया उसको कि वो क्या है, उसने उस बात का अंगीकार करना शुरू कर दिया. A man like you and me saying, I am the way, the truth, and the life. आपके और मेरे समान एक मनुष्य कह रहा है, मैं मार्ग सत्य और जीवन हूँ. Some people say, who are you? कुछ लोग कहेंगे आप कौन है? I thought you were the carpenter's son. मैं तो सोचा तू बड़ाई का पुत्र है. I am the way. मैं मार्ग हूँ. The truth. मैं सत्य हूँ. And I am the life. और मैं जीवन हूँ. My flesh is the meat indeed. मेरा मांस वास्तव में खाने की वस्तु है. My blood is the drink indeed. और मेरा लहू वास्तव में पीने की वस्तु है. Carnal people couldn't understand this revelation. शारीरिक लोग इस मुकाशवे को समझ नहीं पाए. When the Son of God started confessing openly who He was. जबकि खुदा के पुत्र ने इस बात को खुलेआम इस बात का अंगीकार शुरू करना कर दिया कि वो है कौन. I am the shepherd. मैं चरवाहा हूँ. I am the vine. मैं दाखलता हूँ. I am the door. मैं द्वार हूँ. He didn't keep quiet on that. वो इस बात को लेकर चुप नहीं रहा. All these things came to him as a revelation while he was walking with the Father. ये सब चीजें उसके पास मुकाशवे के बतौर आई जबकि वो पिता के साथ चल रहा था. What about you? आपके विषय में क्या? एक ही चीज सीखी. I am the bride. I am bride. क्या सीखा? मैं दुल्हन हूँ. I am his son. मैं उसका बेटा हूँ. I am his daughter. मैं उसकी बेटी हूँ. What else? बाकी क्या? Any further I ams for you? क्या कुछ और है मैं हूं आपके लिए? Did he reveal it to you? क्या उसने आप पे प्रकट किया है? Yeah, that's right. ये बात सत्य है. And I want to show you these characters who were raptured are those who lived in their own world. और मैं बताना चाहता हूं ये लोग जिनका रैप्चर हुआ ये अपने ही संसार में बने रहते थे. सुबह 5 बजे जीसस दिखते नहीं. आपको बहुत फोन लगाया आप मिलते नहीं. आप कहां रहते हैं? रहते भी हैं और नहीं भी रहते हैं. सच बात है. कहीं रहते हैं, कहीं तो रहते ही हैं. Then in perfect faith, Brother Branham said, सिद्ध विश्वास वाले संदेश में भी ने कहा, He lived in a world of perfect faith. वो सिद्ध विश्वास वाले संसार में रहते थे. He had his own world. उसका अपना ही संसार था. अपना ही उठने का टाइम, अपना ही सोने का टाइम, अपना ही खाने का टाइम. Amen. समझ मारी आपके? Amen. अलग है वो. चेलों के साथ में नहीं रहता. He doesn't stay all the time with the disciples. चेलों के साथ हमेशा नहीं रहता. If you remember that instance when he broke 5 loaves and 2 fishes. अगर आपको वो वृतांत याद है जब उसने 5 रोटी 2 मछली को तोड़ा दिया. You remember that time there was something happened there. वहाँ पर आप जानते कुछ हुआ था. In the evening time. शाम के समय. After the food was over. भोजन की समाप्ति के बाद. He left his disciples. उसने अपने चेलों को छोड़ दिया. He went to a mountain to pray. और पहाड़ के ऊपर चला गया प्रार्थना करने. Many times in Mark and Luke and John and Matthew you find this phrase. And he went to a mountain to pray. कई बार आप पाएंगे ये वाला एक लेख लिखा हुआ बाइबल में जो कि मत्ती मरकुस लू का यहुन्ना में मिलेगा कि वो चेलों को छोड़ करके वो एकांत में पहाड़ पे चला गया प्रार्थना करने. सो दीज काइंड ऑफ पीपल आर डिफरेंट. सो इस किस्म के लोग फर्क हैं. दे बिकम ब्रदर ब्रैनम से अ मिस्टेक टू द वर्ल्ड. भाई ब्रैनम बताया कि ये संसार के लिए एक भेदपूर्ण चीज बन जाते हैं. World can't understand such people. संसार ऐसे लोगों को समझ नहीं पाता. One day Aristotle picked up a lamp and started walking in the day. एक दिन अरिस्टोटल ने क्या किया? अरस्तु ने क्या किया कि एक लैंप को लिया और लेकर के वो दिन में चल गया सड़क पे लेकर के. एंड पीपल स्टार्ट लाफिंग सेइंग अरिस्टोटल इट्स डे व्हाई आर यू यूजिंग अ लैंप. तो लोग बाग हंसने लगे अरस्तु तू दिन में एक लैंप को लेके क्यों चल रहा है. देन अरिस्टोटल आंसर्ड. अरस्तु ने जवाब दिया. ट्राइंग टू फाइंड द ट्रुथ. सत्य को खोज रहा हूं मैं. देन द पीपल बिकेम क्वाइट. अब लोग शांत हो गए. यस. One day, एक दिन, Archimedes was taking bath. एक दिन Archimedes नहा रहा था. And boy, you know what happens when you take bath. और आप जानते हैं जब आप नहाते तो क्या होता है? Something struck him. कोई चीज उसको समझ में आई. He said, "Eureka!" That is Greek. उसने एक यूनानी भाषा में बोला, "Eureka!" मिल गया.
and he jumped out of the water, started running. I found. और अपने उस टब से वो बाहर निकला और चिल्लाता हुआ निकल गया गली में चिल्लाता हुआ मुझे मिल गया. People said, what happened to this man? लोगों ने कहा इस मनुष्य को क्या हो गया है? Later on, he came to his own self. Oh, sorry. He got himself clothed and then he said, I found what I wanted to find. और जब वो अपने आपे में आया उसने अपने वस्त्रों को पहना और फिर उसने बताया लोगों को मुझे वो चीज मिल गई जो मैं ढूंढ रहा था. That's right. These are those characters who have their own world. आप देखिए ये ऐसे चरित्र हैं जिनका अपना ही दुनिया होती है. Let's take these competitive exams. आइए इन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को लें. Who are these who get the top marks? ये जो कि सबसे टॉप मार्क्स लाते हैं वो कौन होते हैं? They have their own world. उनका अपना ही संसार होता है, अपनी दुनिया होती है. Their own world, उनकी अपने संसार, with their books, अपनी पुस्तकों के साथ, and they are busy just with that, और उसके साथ वो व्यस्त हैं. कब सुबह हुई, कब दोपहर हुई, कब शाम हुई, कब रात हुई, मालूम नहीं. सच है. They have their own world, उनकी अपनी दुनिया होती है. I'm trying to analyze some characters, मैं कुछ विश्लेषण कर रहा हूं कुछ चरित्रों का. अब देखिए घर में चीजें आनी हैं, खुदा रहम करे कुछ ऐसा होता रहे कि वो चीजें आती रहें, आपको इंतजाम करनी है आप करते रहें, लेकिन there has to be a way, जरूरी है कि एक मार्ग हो एक तरीका हो. When you can sort of cut off yourself from this line and be connected to God all the time, कि जबकि आप इस रेखा से कट करके खुदा के साथ हमेशा जुड़े और मिले रहें. When that starts happening, जब ये होने लगे, Now you're getting in a condition, तब आप एक ऐसे हालत में आ रहे हैं, for the rapture, जो कि rapture की हालत है. Those who are busy on mobiles, वो जो I mean, I have a question mark for them, जिनकी आदत है, बहुत आदत है, सुबह से उठ के मोबाइल पे, अब इसको कॉल, अब उसको कॉल, अब इसको कॉल, अब उसकी कॉल. जब ये ज्यादा हो, there's a question mark कि क्या ये ब्राइड है भी या नहीं. ये एक प्रश्न है कि क्या ये दुल्हन है भी कि नहीं. I'm not saying don't answer the calls. मैं ये नहीं कह रहा कि जवाब मत दीजिए कॉल्स का. But I want to say something. These are those people who were cut off from the society. लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये वो लोग हैं जिनका स्वर्गारोहण हुआ, वो लोग हैं जो कि समाज से अलग हैं. Elijah who was raptured. एलिया जिसका रैप्चर हुआ. What is his character? उसका चरित्र क्या है? Man of wilderness. एक जंगली पुरुष. That is the spirit of Elijah. ये एलिया की आत्मा है. Then he's a woman hater. फिर वो औरत से नफरत करता है. Not the good one. भलियों से नहीं. He went to the widow's house. वो सारपत की बेवा के पास गया. And that house was blessed. और उस घराने ने बरकत को प्राप्त किया. But the evil woman Jezebel. लेकिन वो दुष्ट स्त्री इजाबेल. Hates her. उससे नफरत करता है. That is the spirit of Elijah. ये एलिया की आत्मा है. He is a wilderness man. वो जंगल में पसंद मनुष्य है. Woodsman type of fellow. एक जंगल में रहने वाला जैसा एक शख्स. As Brother Branham called him, soap box preacher. जैसे भाई ब्रैनम ने बताया उसको soap box preacher. Going sassafras means jungly types. जो कि ऐसा मनुष्य है जो कि जंगल में रहना पसंद करता है. Are you understanding? क्या समझ रहे हैं आप? He's a very raw kind of a man. एक बहुत ही ठोस किस्म का मनुष्य है. Being in jungle, nature is his bible. और जबकि वो जंगल में रहता है तो प्रकृति उसकी बाइबल है. From the morning he'll be observing nature. और सुबह भोर से वो उस प्रकृति को देखता है. He'll be seeing birds. वो चिड़ियों को देखता है. He'll be seeing these insects. फिर वो कीड़ों को देखता है. Then the lion. फिर शेर को देखता है. The horses. घोड़ों को देखता है. Rabbits. और वो खरगोशों को देखता है. Grass, trees. घास को, वृक्षों को. Vipers. सांप को देखता है. All these things, and from there he's learning something. और वहां से होते वो कुछ चीजों को सीखता है. Which he would include in his message. जो कि वो सम्मिलित करेगा अपने संदेश में. He's a type of a man who comes, preaches, and just vanishes. ये ऐसे किस्म का मनुष्य जो आता है प्रचार करता है और फिर गायब हो जाता है. He doesn't mix up with the society. वो समाज से मिलता नहीं है. People have to find him. लोगों उसको खोजना पड़ता है. That's right. बात सही है. What was the name of that man? I think Obed. क्या नाम है उस मनुष्य का? उसका नाम ओबेद था. What was that name? Who went to find out Elijah? जो कि एलिया को ढूंढने गया. When Ahab told him, find where he is. जबकि अहाब ने उससे कहा कि ढूंढ के बताओ वो कहाँ है. Obadiah, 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 yeah. Obadiah. Yeah. So Obadiah, Obadiah is the one who went to find him. तो ओबदिया वो है जो कि गया एलिया को ढूंढने के लिए. And he can't. और वो ढूंढ नहीं पाया.
He just comes on his own. वो स्वयं अपने आप ही आता है. And says, Obadiah, tell I have come. Tell Ahab I have come. और उसने कहा ओबदिया ये बता दे जा करके आप को कि मैं आ गया हूँ. मतलब अपने आप तू ढूंढना चाहे तो मैं नहीं मिलूंगा. हाँ जी. Because today I'm here, tomorrow I'm there, tomorrow I'm there. क्योंकि आज मैं यहाँ हूँ, कल मैं वहाँ हूँ, परसों वहाँ हूँ. I'm a spirit-led man. मैं आत्मा की अगुवाई में नेतृत्व में होकर चलने वाला पुरुष हूँ. So I keep changing places. So मैं स्थानों को बदलता रहता हूँ. That is my habit. I don't sit in one place. ये मेरी आदत है, ये मेरी फितरत है. मैं एक स्थान पे नहीं बैठता. At Gilgal. Gilgal, then Bethel, फिर Bethel, Jericho, Yeriho, Jordan, Jordan. I just keep on walking. मैं चलता रहता हूँ. That is the nature of Elijah. ये एलिया का स्वभाव है. He follows the leading of the Holy Ghost. वो पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलता है. I'm trying to give you a general characterization of that man who got raptured. मैं आपको एक general characteristic बता रहा हूँ एक ऐसे पुरुष की जिसका कि rapture हुआ. Amen. Amen. They are not social people. वो सामाजिक पुरुष नहीं है. Sitting with society, sitting with friends for hours. समाज के साथ दोस्तों के साथ घंटों बैठे हुए हैं ऐसा नहीं है वो. No, they are not that kind of people. They are those who are alone with God. ऐसे किस्म के लोग हैं जो कि खुदा के साथ अकेले रहते हैं. Amen. Amen. And Brother Branham appreciated such a pastor also. और भाई ब्रैनम ने ऐसे पास्टर को सराहा भी. A pastor does visit his sheep, yeah. हाँ, एक पास्टर जाकर के अपने भेड़ों को विजिट करता है, मुलाकात करता है, for them. और उनकी वो परवाह करता है. But the primary duty of a pastor is to be with God. लेकिन एक मुख्य जो बात जो है, एक पास्टर की ड्यूटी है, वो ये है कि खुदा के साथ बना रहे. And hunt for food for the sheep. और शिकार करे भोजन का अपने भेड़ों के लिए. Find it for them. उनके लिए ढूंढ के लेके आए. Go beyond the curtain. और पर्दे के पार जाए. And get the hidden manna for the people. और लोगों के लिए जाकर के उस गुप्त मन्ना को लेके आए. That's why I appreciate these pastors like Brother Wayne, Brother Donnie, and all these people. I mean, they sit. और इसलिए मैं बहुत सराहता हूँ इन पास्टर्स को, भाई विंदयाल और भाई डॉनी रीगन, क्योंकि ये बैठते हैं और बैठते हैं और बैठते हैं खुदा के साथ. They look after the church. वो कलीसिया की देखरेख करते हैं. But they sit more with God. लेकिन वो अधिकाई से खुदा के साथ बैठते हैं. And I want to tell you, being a spiritual man, if you are really spiritual, you understand a spiritual man takes a very little time to discern the spirits and find out the solutions. और एक आत्मिक पुरुष है जो उसको बहुत ही कम समय लगता है कि वो आत्माओं को परख ले और जान ले. And then find the solutions. और उसका समाधान ढूंढ के निकाल ले. But for that, he need to sit with God for hours. लेकिन इसके लिए उसको खुदा के साथ घंटों बैठना लाजमी है. Now I got that habit. मेरी आदत है. Because I got it from my MBBS studies. क्योंकि ये मुझे अपनी MBBS की studies से मिला. And even before that. यहाँ तक उससे पहले. Then it became my hobby. फिर ये मेरी आदत बन गई. Thank you, Lord, for this hobby. खुदा का धन्यवाद हो इस hobby के लिए. So I don't. It is not very abnormal for me to sit for hours with this message. So मेरे लिए ये abnormal बात नहीं कि मैं संदेश के साथ घंटे बैठा रहूँ. मैं 3 घंटा बैठ गया message की किताब के साथ. मतलब बड़ी अजीब सी बात. अरे 3 घंटा बैठ गया. For me it's not. मेरे लिए अजीब सी बात नहीं है. I can sit the whole day. मैं पूरे दिन बैठ सकता हूँ. Amen. Amen. And when once God starts talking, brother. और एक बार जब खुदा बातचीत करना शुरू करते मेरे भाई. Just go on and on and on. चलते रहो, चलते रहो और चलते रहो. Now that is the kind of a man that is going in the rapture. अब ये एक ऐसा किस्म का मनुष्य है जो कि रैप्चर में जा रहा है. Amen. Amen. In his car, in his bike, in his whatever it is. उसकी गाड़ी में, उसकी बाइक में, चाहे कुछ भी हो. He's in a different realm. वो एक फर्क याम में है. He's walking with God. वो खुदा के साथ चल रहा है. Now see who you are tonight. अब आप देखिए आज रात्रि आप हैं कौन. What do you see when you enter this room? जब आप इस कमरे में प्रवेश करते हैं आपको क्या दिखता है. Fans, clocks, pillars, पंखे, घड़ियां, खंबे. Or you see something else? या कुछ और देखते हैं आप. Because the man of God is a spiritual kind. क्योंकि जो खुदाई मनुष्य है वो एक आत्मिक जन है. That is what Elijah is. यही तो एलिया है. But Branham said he was one of the most rugged man. भाई ब्रैनम बताया कि सबसे ज्यादा ठोस मनुष्य में से एक है वो. Go to Kerit. करीत नाम नाले पे जाता है. And he's drinking water there. और वहाँ पे पानी पी रहा है. He's not questioning the cleanliness of that water. पानी की सफाई को लेकर वो सवाल नहीं पूछ रहा. And he drinks it. और उसको पीता है. And by the grace of God, nothing happens. और खुदा के अनुग्रह से कुछ को कुछ नहीं होता.
And then ravens give him meat. और फिर कौवे आके उसको भोजन देते हैं. Whatever the Lord says and whatever the Lord tells him, he does it. जो कुछ प्रभु कहते हैं, जो कुछ प्रभु उसको बताते हैं, वो उसको करता है. Very humble before the Lord. प्रभु के सामने बहुत ही दीन और नम्र है. Whatever the word says, he does it. जो कुछ वचन कहता है वो करता है. And puts no question. और उसके आगे कोई सवाल नहीं लगाता. Now that is the kind of man that went in the rapture. अब ये एक ऐसा किस्म का पुरुष है जो कि रैप्चर में उठा लिया गया. Now let me read some quotes to you before I move further. इससे पहले कि मैं आगे बढूं, मैं आपके सामने कुछ quotes पढ़ना चाहता हूं. Because I have got them ready for you today. क्योंकि आज मैंने उनको तैयार रखा है आप लोगों के लिए. And this is what the prophet said about the rapture of Elijah. और ये वो बात है जो कि नबी ने एलिय्याह के रैप्चर के विषय में कहा है. And see the word he uses. और देखिए वो शब्दावली नबी की क्या है यहां पर. And that Elijah church. और वो एलिया समान जो कलीसिया है. एलिया वाली कलीसिया. एलिया वाली कलीसिया. That Elijah church like will be not die but be translated, taken up. ये जो कलीसिया है ये मरेगी नहीं लेकिन ये बदल जाएगी, रूपांतरित हो जाएगी और ऊपर उठा ली जाएगी. फायर विल टेक इट अप. आग उसको ऊपर उठा लेगी. इन टू ग्लोरी. महिमा में. द पेंटिकॉस्टल फायर विल रैप्चर इट अप. पेंटिकॉस्टल आग उसको रैप्चर में उठा लेगी. सो नाउ वी हैव अ न्यू थिंग. सो हमारे पास एक नई चीज है. द चैरियट ऑफ फायर. वो आग का अग्नि में जो रथ है. Which raptured Elijah, जिसने एलिया का रैप्चर किया. Now he calls it Pentecostal fire. नबी उसको शब्द देते हैं पेंटिकॉस्टल वाली आग. And you know the Pentecostal fire is the Holy Ghost fire. और आप जानते हैं पेंटिकॉस्टल वाली आग जो है वो पवित्र आत्मा की आग है. That means just before the rapture. इसका अर्थ ये है कि ठीक रैप्चर से पहले. Just before the going home of the bride. दुल्हन के घर जाने से ठीक पहले. There will be a fire baptism. एक आग का बपतिस्मा जरूरी है. In the general body of our Lord Jesus Christ. हमारी यीशु मसीह की general body में. I know you have the Holy Ghost. मैं जानता हूँ आपके पास पवित्र आत्मा है. I know you have been born again. मैं जानता हूँ कि आपका नया जन्म हुआ है. I know you have received the Holy Ghost. मैं जानता हूँ आपने पवित्र आत्मा को प्राप्त किया है. But there is a baptism of Holy Ghost remaining. लेकिन एक पवित्र आत्मा का बपतिस्मे का हिस्सा बचा हुआ है. Now please don't misunderstand me. अब इसको गलत मत समझिएगा. But I'm talking about the whole body of Christ, not an individual. मैं व्यक्तिगत की बात नहीं कर रहा, मैं संपूर्ण देह की बात कर रहा हूँ प्रभु यीशु मसीह की. Just before the bride is gone, ठीक इससे पहले कि दुल्हन यहाँ से जाए, there will be such a baptism of fire. आग का एक ऐसा बपतिस्मा होगा. To such an extent, इस हद तक के, that every fiber of the bride would be filled with the Holy Ghost. कि दुल्हन का हर एक रेशा रेशा पवित्र आत्मा से भर जाएगा. It is at that time. इस समय ऐसा होगा. That the bride will be gone. कि दुल्हन चली जाएगी. We are awaiting that. हम उसका इंतजार कर रहे हैं. That is what Brother Branham said in the message indictment. इसलिए भाई ब्रैनम ने दोषारोपण वाले संदेश में कहा. Another surge of the Holy Ghost. पवित्र आत्मा का एक और बहाव. Another surge is coming. एक और बहाव आ रहा है पवित्र आत्मा का. Then either three kinds of believers or what shall I do with Jesus called Christ? तो शायद उस संदेश में तीन किस्म के विश्वासी या इस यीशु से जो मसीह कहलाता है मैं क्या करूं उस वाले संदेश में. Brother Branham said. भाई ब्रैनम ने कहा. When every member of that bride church are brought together. जब उस दुल्हन का हर एक सदस्य एक साथ लिया जाएगा. Then it'll take such a fire of the baptism of Holy Ghost. तो पवित्र आत्मा की आग ऐसे आएगी. That it will just rapture her into glory. कि उसको महिमा में रैप्चर करके ले जाएगा. One of these days. इन्हीं किन्हीं दिनों में. It will happen with individuals. व्यक्तिगतों के साथ होगा. Because bride is individual amongst individuals. दुल्हन व्यक्ति व्यक्ति है व्यक्तिगतों के बीच में. सब कुछ हो गया, सब कुछ खत्म हो गया. नहीं. नहीं. The bride does wait something. दुल्हन किसी चीज का इंतजार करती है. Just before you and I are gone. ठीक इससे पहले कि आप और मैं यहाँ से चले जाएं. There has to be a Pentecostal fire. जरूरी है एक Pentecostal आग हो. Not just a small tongue now. अब छोटी जीभ नहीं एक. But the whole horse. लेकिन पूरा का पूरा घोड़ा. Full chariot. पूरा का पूरा रथ. Just to lift you up. ठीक आपको उठाने के लिए. Amen, amen. Glory to God. Now connect it up. अब इसको जोड़ के देखिए, मिला के देखिए. When that statement was made, जब वो वाक्य दिया गया, his bride will not die. ये दुल्हन नहीं मरेगी. And she'll be caught up in the rapture. वो रैप्चर में उठा ली जाएगी. Just a similar statement the prophet made here. वो ही समानांतर वाक्य जो नबी ने यहाँ बोला. Elijah church. एलिया वाली कलीसिया.
She won't die. वो मरेगी नहीं. She will go in the rapture. वो रैप्चर में चली जाएगी. What happened? क्या हुआ? Immediately. तुरंत ही. The fire came. आग आ गई. And that same fire you saw in the picture. और वही आग की तस्वीर जो कि आपने तस्वीर में देखी. Is the same fire. वही आग है. Which will come to you one of these days. जो कि इन्हीं दिनों में आपके पास आएगा. And just rapture you into glory. और आपको महिमा में आपका रैप्चर कर लेगा. It is the same Pentecostal fire. ये वही Pentecostal आग है. It's the same logos. ये वही logos है. The baptism of fire. आग का बपतिस्मा. Which will take the bride home. जो कि दुल्हन को घर ले जाएगा. इतना भर जाएंगे, इतना भर जाएंगे. Amen, amen. This place will shake. ये स्थान कांप जाएगा. It will be a very different meeting. एक बहुत ही फर्क सभा होगी. It'll be a very different atmosphere. एक बहुत ही फर्क मौसम होगा. थोड़ा हमने एक्सपीरियंस किया था, लेकिन उसका एक बड़ा हिस्सा आने वाला है. Amen, brother. I believe that. And I want to tell you, brother, it's going to happen one of these days. मैं आपको बताना चाहता हूँ, भाइयों, ये इन्हीं दिनों में होने वाला है. Such a baptism of fire. ऐसे आग का बपतिस्मा. Amen, amen. Then I'm reading another quote for you. फिर मैं एक और कथन आपके सामने पढ़ रहा हूँ. This I just read for you. ये मैंने आपके लिए पढ़ा. It was from the message, getting in the spirit. ये उस संदेश से आत्मा में आना. Then in the spoken word is the original seed, he said. फिर उस संदेश में मुंह से बोला गया शब्द ही मूल बीज है. He talked about the three showdowns, remember? आपको याद है भाई ब्रदर, तीन शोडाउन के बारे में बात बताया था. What will be the showdown? Showdown क्या होगा? Then Brother Branham says, in spoken word is the original seed. भाई ब्रदर ने संदेश में कि मुंह से बोला गया शब्द ही मूल बीज है, उस पर संदेश में नबी ने कहा, God will vindicate what he preaches. खुदावंद उस बात को प्रमाणित करेगा जो वो प्रचार करता है. He preaches? वो प्रचार करता है? Yes! I thought people were preaching. मैं तो सोचता था कि लोग प्रचार करते थे. No, brother. नहीं भाई. The preacher is not a man. प्रचारक मनुष्य नहीं है. God will vindicate. खुदावंद इसको प्रमाणित करेंगे. What he preaches. जो वो प्रचार करते हैं. To be the truth. कि वो बात सत्य है. As he did Elijah. जैसे उसने एलिया के साथ किया. For it is Elijah coming. क्योंकि ये एलिया की जो आना है. This is Elijah coming. ये एलिया आता है. Making ready. तैयार करता है. For the Mount Zion rapture. सायोन पर्वत वाले स्वर्गारोहण के लिए. Till now you heard Mount Zion showdown. अब तक आपने सुना था Mount Zion showdown. What will be the showdown? ये showdown क्या होगा? A fire coming, एक आग का आना, and the bride taken home, और दुल्हन घर ले जाई जाए. Amen, amen. That showdown remains. ये वाला showdown रह जाता है. Some people say, no, it's everything is over, everything is done. कुछ लोग कहते हैं कि सब कुछ समाप्त हो गया है. सब कुछ हो चुका, कुछ नहीं रहा, सब हो गया, हो गया, हो गया, खत्म. Brother, I don't go with all that. मैं वैसे नहीं चलता. I go by what the prophet said. मैं नबी ने जो कहा उसके अनुसार चलता हूँ. That's why we need to keep on praying. इसलिए हमें प्रार्थना करना जरूरी है. That's why we need to keep on holding our faith. इसलिए हमें अपने विश्वास को थामे रहना जरूरी है. Third pole will not just come like that. तीसरा खिंचाव यूं ही नहीं आ जाएगा. All these things just don't come like that. और ये सारी चीजें यूं ही नहीं आ जाती. There will be a very, very definite experience that the bride will have. एक पक्का पक्का अनुभव होगा दुल्हन का. Amen. Amen. I don't go by Dalton Bruce's doctrine. Dalton Bruce की शिक्षा में नहीं जाता मैं. That 6 months there'll be some meetings and all that. I don't go by that. कि 6 महीने कुछ सभाएं होंगी ऐसे मैं नहीं चलता. I don't go by all that. मैं इन सब के माध्यम नहीं चलता. But I'll definitely go by what the prophet said. लेकिन जो नबी ने कहा मैं उसके अनुसार जरूर चलता हूँ. Because I believe. कि मैं विश्वास करता हूँ. Right around the time of the going home of the bride, there would be such a showdown. मैं आपको बताता हूँ ठीक इससे पहले कि दुल्हन यहां से उठा ली जाए एक ऐसा अंतिम मुकाबला होगा. A showdown of the bride. दुल्हन का showdown होगा. This is my beloved bride. ये मेरी प्रिय दुल्हन है. Hear ye her. इसको सुनो. And literally manifested sons and daughters will be walking on this earth. और वास्तविक रूप में प्रकट आए हुए पुत्र और पुत्रियां पृथ्वी के ऊपर चलेंगी. I believe that. मैं इसमें विश्वास करता हूँ. Elijah making ready. एलिया तैयार करते हुए. For the Mount Zion rapture. उस सायोन पर्वत के रैप्चर के लिए. And that Mount Zion is the bride. और वो सायोन पर्वत दुल्हन है. Making ready the bride for that rapture. दुल्हन को तैयार कर रहा है ताकि वो रैप्चर के लिए तैयार हो जाए. So Mount Zion showdown is a rapture. So सायोन पर्वत का showdown एक रैप्चर है.
You know the first showdown? आप जानते हैं पहला showdown? कर्मेल पर्वत का. Second showdown? दूसरा जो showdown है. Transfiguration. रूपांतरण वाला पहाड़. Rapture in preview. Rapture पूर्व छाया में. And the third showdown? और तीसरा showdown? Not the rapture in preview. Rapture पूर्व छाया में नहीं. But rapture in literal sense. लेकिन rapture वास्तविक रूप में. Brother Anil Benjamin, please meet me after the meeting. भाई अनिल बेंजामिन मुझसे सभा के बाद मुलाकात करना. God bless you. Amen. खुदा आपको बड़ी बरकत दे. Amen. Amen. So what is Mount Zion showdown? सायोन पर्वत का showdown क्या है? It is the rapture. ये rapture है. Jesus said in the last days it would be like Lord's time. यीशु मसीह ने कहा अंतिम दिनों में ये like Lord's time. प्रभु के Lord's time. लूत के समय जैसा होगा. Then I'm reading another quote from Rising of the Sun. सूर्योदय वाला संदेश में आपके सामने एक और कोट पढ़ रहा हूं. Listen to this quote carefully. इस कोट को ध्यानपूर्वक सुनिए. Talking about Elijah and Elisha. एलिया और एलिशा के बारे में बातचीत करते हुए. That same quickening power of God presented in both of these prophets. वो एक खुदा की चिल्ला उठाने वाली इन दोनों सामर्थ जो है इन दोनों शख्सियतों के अंदर दिखाई दी गई. Prophets, brother. इन दोनों नबियों में दिखाई दी गई. Look at their names. उनके नामों को देखिए. Are almost the same. लगभग लगभग एक जैसे हैं. एलिशा एलिजा. एलिशा और एलिया. Almost the same. बिल्कुल लगभग एक जैसे ही हैं. You know what Brother Branham said about that? आप जानते हैं भाई ब्रैनम ने इसके विषय में क्या कहा? See? देखा? The bride and the groom. दुल्हन और दूल्हा. Amen. One of them. Oh God. One of them is Mr. Jesus. उनमें से एक श्रीमान यीशु है. The other one is Mrs. Jesus. और उसमें से दूसरी जो है वो श्रीमती यीशु है. You see, almost the same. आप देखिए बिल्कुल एक जैसे. Just between the he and she. See. आप देखिए उस नर और नारी के बीच में. Elijah and look how it's represented here. और एलिया और देखिए कैसे यहाँ पर ये प्रस्तुत किया जाता है. Now Elijah was taken up in the rapture, represents the church. All right, Elijah. एलिया. Who was taken up in the rapture? जो कि रैप्चर में उठा लिया गया. Represents the church. वो कलीसिया को दर्शाता है. And Elisha rested until the resurrection. और एलिशा ने आराम किया जब तक कि पुनरुत्थान नहीं आ गया. See? देखा? अब यहाँ पे एक अजीब सा चीज है जो नबी ने किसी दूसरे मैसेज में भी समझाई. Elisha was showing Christ. एलिशा मसीह को दर्शा रहा था. Who died and rose again. जो कि मरा और जी उठा. Elijah represented the church. एलिया ने कलीसिया को दर्शाया. Amen. आपने उल्टी सुनी है तस्वीर. हाँ जी. लेकिन ये भी एक तस्वीर है. Amen. See, it's just like a bird. फिर उन्होंने बोला कि Elijah and Elisha, कि अब एक और तस्वीर ले रहे हैं यहाँ पे. कुछ सोएंगे और जी उठेंगे और कुछ जीवित बदल जाएंगे. Amen. See, it's just like a bird needs two wings to balance. देखिए एक चिड़िया जिसको कि दो पंखों की आवश्यकता है ताकि बैलेंस कर पाए अपने आप को. See, the church was represented right there in those two prophets. आप देखिए कलीसिया ठीक उन दो नबियों में दर्शाई गई. For we which are alive and remain to the coming of the Lord. क्योंकि हम जो जीवित और बचे रहेंगे प्रभु की आमद के लिए. Shall not hinder them which are asleep. उनको उनसे कभी आगे नहीं बढ़ेंगे जो कि सोए हुए हैं. For the trumpet of God shall sound. क्योंकि खुदा की तुरही फूंकी जाएगी. Both wings shall come together. दोनों पंख एक साथ आ जाएंगे. Who? कौन? Resurrected ones. पुनरुत्थानित. And those who are changed alive. और जो कि जीवित बदल गए. They'll come together. एक साथ आ जाएंगे. And we'll fly away. और हम उड़ जाएंगे. नहीं आई समझ में कहीं हो के अभी. Both wings will come together. दोनों पंख एक साथ आ जाएंगे. In other words. दूसरे शब्दों में. Before we fly away. इससे पहले कि हम यहां से उड़े. The other wing will come to us. दूसरा पंख हमारे पास आ जाएगा. We are one wing. हम एक पंख हैं. The other wing has to join with us. जरूरी है कि दूसरा पंख हमारे साथ जुड़ जाए. But that is unseen realm. लेकिन वो तो अदृश्य आयाम है. That is what I'm saying. यही तो मैं कह रहा हूँ. Just before the bride is gone home. ठीक इससे पहले कि दुल्हन यहाँ से घर में उठा ली जाए. Unseen realm will open for her. अदृश्य आयाम उसके लिए खुल जाएगा. And she will talk with those saints. और वो उन संतों से बातचीत करेगी. God bless you, my brother. Those saints will talk with her. वो संत उससे बातचीत करेंगे. She will talk with Paul. वो पौलुस से बातचीत करेगी. She will talk with Brother Branham. वो भाई ब्रैनम से बातचीत करेगी. Pastor Lal से बातचीत करेगी. Many more. कई और.
Irenaeus, Martin, whatever it is. Irenaeus, Martin, वगैरह वगैरह. Brother Branham himself. भाई ब्रैनम स्वयं. Visiting the bride. दुल्हन से आके मुलाकात करते हुए. What a fellowship that would be. Oh, क्या संगति होगी वो. Think of that tonight. आज रात्रि उसके विषय में सोचिए. When the wings come together. जब पंख एक साथ मिल जाएं. Then we will fly. तब हम उड़ेंगे. So the wings have to come together. तो जरूरी है कि पंख एक साथ आएं. Before the flight. इससे पहले की उड़ान हो. So before the bride goes home. So इससे पहले कि दुल्हन घर जाए. The other wing will come. जरूरी है कि दूसरा पंख आ जाए. And we fellowship with them. और हम उनके साथ संगति करें. Elijah fellowshipping with Elisha. एलिया एलिशा के साथ संगति करते हुए. Amen. Amen. Because when Elijah went in the rapture, Elisha was with him. क्योंकि जब एलिया रैप्चर में उठाया गया, एलिशा उसके साथ था. Elisha was the other wing. Elisha was dusra pankh tha. God bless you, brother. Amen. I believe that. And they both had to be together. Aur zaruri hai ki wo do ek saath ho. That is, these are the two wings of the eagles. Ye ukab ke do pankh hain. Which is given to the woman. Jo ki, oh my God, jo ki stri ko diye gaye hain. When she flies home. Jab wo ghar jati hai. Is it opening up? Kya ye khul raha hai aapke samne? God richly bless you, my brother. My God. Both wings shall come together. दोनों पंख एक साथ आ जाएंगे. And we'll fly away. Hallelujah. और हम उड़ जाएंगे. Hallelujah. Fly away. उड़ जाएंगे ऊपर. Cause what? क्योंकि क्या? In the living or dead, that quickening power still lives. चाहे जीवित हो चाहे मृतक हो, उसमें जिला उठाने वाली सामर्थ पाई जाती है अभी भी. So when two people with quickening power meet. So दो शख्स जिनके पास जिला उठाने वाली सामर्थ है, जब वो मिलते हैं, there is a connection. तो एक जोड़ हो जाता है. And when there's a connection, तो जब एक जोड़ आ जाता है, the wings start flapping. तो जो पंख है वो फड़फड़ाने शुरू हो जाते हैं. The wings start flapping. और जब पंख फड़फड़ाने शुरू हो जाते हैं, the body is ready to be lifted up. तो देह तैयार है ऊपर उठाए जाने के लिए. So there has to be a connection made. तो जरूरी है कि एक जोड़ बनाया जाए. That's why the Bible says. इसलिए बाइबल कहती है. As you see the day approaching. जैसे जैसे तुम उस दिन को आते देखो. Forget not the assembling of the saints together. एक दूसरे से मिलना जुलना ना छोड़ना. What does that assembling do? ये मिलना जुलना क्या करेगा? It will send the current. ये उस करंट को भेजेगा, बिजली को. It will bring the upper room. वो ऊपराटी कोठरी को लेके आएगा. It will bring one accord. वो एक मत को लेके आएगा. When such a fire will come. और ऐसी आग आएगी. Amen. My God. God bless you, brother. The same third angel sealed. वही तीसरा दूत जिसने मोहर लगाई थी. The same third angel coming again. वही तीसरा दूत दोबारा आते हुए. The Holy Ghost. पवित्र आत्मा. Hallelujah. Hallelujah. To take the bride home. ताकि दुल्हन को घर ले जाए. Oh, such a baptism of Holy Ghost. Oh, ऐसा पवित्र आत्मा का बपतिस्मा. Are you looking for it? क्या आप उसको देख रहे हैं? From tonight, look for it. आज रात से उसको देखने की कोशिश करिए. Pray for it. Pray. उसके लिए प्रार्थना करिए. प्रार्थना करिए. प्रार्थना, प्रार्थना, प्रार्थना. Oh Lord, send that fire. Oh प्रभु, आग को भेज दे. Which will take the bride home in rapturing grace. जो कि दुल्हन को उस उड़ाने वाले अनुग्रह में घर ले जाएगी. Amen. Amen. The fire will not come in denominations. आग जो है वो संस्थागत गिरजों में नहीं आएगा. It'll not come for the world. संसार के लिए आग नहीं आएगा. But it'll come for the individuals. लेकिन व्यक्तियों के लिए आएगा. And that individual is not just one, two here. और ये व्यक्तिगत जो है वो एक दो यहाँ पर कहीं नहीं. There are others. और भी हैं. And when the wings join, they harmonize. और जब पंख एक साथ जुड़ जाते हैं तो वो एक संतुलन में आ जाते हैं. ऐसा नहीं कि इसका तेज उड़ रहा है और ये अपने अपनी चाल पे चल रही है. ये पंख अपनी चाल पे, ये पंख अपनी चाल पे. ऐसी चिड़िया कभी उड़ नहीं पाएगी. हाँ जी. दुआओं की मीटिंग में कोई अपनी तरफ खींचे, कोई अपनी तरफ खींचे. धन्यवाद की भेंट का टाइम दिया, कोई अपनी खींच रहा है, कोई अपनी खींच रहा है. ऐसी चिड़िया कभी नहीं उड़ेगी. सच बात है. ऐसी चिड़िया कभी नहीं उड़ेगी. हाँ जी. चिड़िया के उड़ने के लिए चाहिए कि सारे पंख हामनी में हों. बात यह है. अगर हामनी नहीं आई, कोई बात नहीं. अगर 100 में नहीं आएगी तो 50 में आएगी. Amen. 50 में नहीं आएगी तो 10 में आएगी. God bless you, my brother. लेकिन जो दुल्हन वाले हैं उनमें तो आएगी. Amen. Amen. मुझे तो अपने चर्च से बहुत आगे दिखता है. आप डायरेक्टली रिफ्यूट कर रहे हैं. मैं कहूंगा कर रहे हैं, कर रही हैं नबी के उस वाक्य को. यू कांट गेट अबव योर पास्टर. नॉट बिकॉज आई एम योर पास्टर, बट नबी ने बोला ये.
तुम अपने पास्टर ज्यादा नहीं जान सकते, इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि मैं पास्टर हूं, लेकिन नबी ने इस बात को बोला। You're directly refuting the statements of the prophet. आप ठीक है, आप सीधे सीधे नबी के वाक्यों को नकार रहे हैं। In short, you are confused. सारांश में कहूं तो आप confused हैं, आप भ्रमित हैं। Oh my. मैं एक बार नहीं, मैं कई बार ये बोल चुका, you are confused. आप भ्रमित हैं फिर। You are not understanding. आप समझ नहीं रहे। If your revelation is a bridal revelation, it has to harmonize. अगर आपका जो मुकाशपा है दुल्हन वाला मुकाशपा है तो जरूरी है कि वो तालमेल में आए। I want to tell you one of these mornings. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नहीं सुबहों में। Same quickening power that's in you. वो ही जला उठाने वाली सामर्थ जो आप में है। Which was in Paul. जो कि पौलुस में थी। Which was in Brother Branham. जो कि भाई ब्रैनम में थी। One of these days. इन्हीं किन्हीं दिनों में। Brother Branham will come and visit your house. भाई ब्रैनम आएंगे और आपके घर में आपसे मुलाकात करेंगे। Or some saint. या कोई संत आएगा। And they'll be sharing the other side with you. और वो उस पर्दे के पार वाले हिस्से को आपके साथ व्यक्त करेंगे। And when you are talking with them, और जब आप उनसे बातचीत कर रहे होंगे, it'll be a very different fellowship. तो ये एक बहुत ही फर्क संगति होगी। That will bring a harmony. ये लेके आएगा उस संतुलन को। So the baptism of fire of the whole body. So आग के बपतिस्मा जो कि संपूर्ण देह के लिए है। I mean such a fire that the bride will go. ऐसी आग जो कि दुल्हन को घर ले जाएगी. Then opening of the unseen. फिर अदृश्य का खुलना. And meeting the saints on the other side. और फिर संतों से जो कि पर्दे के पार है उनसे मुलाकात करना. Are the events. ये वो घटनाएं हैं. Taking before we go home. वो घटती हैं इससे पहले कि हम घर जाएं. Amen. Don't forget that. इसको भूल मत जाइएगा. Because this is what we are looking for. ये वो चीज है जिसकी ओर हम देख रहे हैं. So the two wings came together. So वो दो पंख एक साथ आ गए. And when the two wings came together, the flight took place. So जब दो पंख एक साथ आ गए तो वो उड़ान हो गई. So this is Mr. Jesus, Mrs. Jesus. तो ये श्रीमान यीशु और श्रीमती यीशु है. You know he uses that word. आप देखिए वो शब्द का इस्तेमाल करते हैं नबी. So here is the Elijah Church. तो यहाँ पर एलिया वाली कलीसिया है. So Elijah which we are going to see tonight. So एलिया जिसको हम आज रात्रि देखेंगे. Is a type of a church, some living ones. Will not see death, but will be changed alive. वो कलीसिया की तस्वीर है जो कि मरेंगे नहीं लेकिन जिंदा उठा लिए जाएंगे. That's why I read all these quotes. इसलिए मैंने ये सारे quotes आपके सामने पढ़े. To make you realize that Elijah doesn't just represent Malachi 4. आपको ये बात बताने के लिए समझाने के लिए एलिया केवल मलाकी चार को नहीं दर्शाता. Elijah also represents a church. एलिया एक कलीसिया को भी दर्शाता है. A bride. एक दुल्हन going home in the rapture, जो कि रैप्चर में घर जाती है. So now when we see Elijah, we are going to see the bride. So अब जब हम एलिया को देखेंगे, हम दुल्हन को देखेंगे. Elijah is a wilderness. एलिया एक जंगली पुरुष है. A wilderness kind of church. एक ऐसी कलीसिया जो कि जंगल पसंद वाली कलीसिया है. Church which is separate from other churches. एक ऐसी कलीसिया जो कि बाकी कलीसियाओं से अलग है. People who are separated from the world. लोग बाग ऐसे जो कि संसार से अलग हैं. Then fire follows Elijah's ministry. फिर एलिया की सेवकाई के पीछे पीछे आग आती है. You know the message. आप संदेश को जानते हैं. And fire follows the bride. और आग जो है दुल्हन के पीछे पीछे आती है. Amen. Amen. Then Elijah church hates immoral woman. फिर एलिया वाली जो कलीसिया है वो अनैतिक स्त्रियों से नफरत करती है. It hates mystery Babylon. भेद बड़े बाबुल से वो नफरत करती है. And her doctrines. और उसकी शिक्षाओं से. And her cup of iniquity. और उसके अधर्म के प्याले से. The true bride hates it. सच्ची दुल्हन नफरत करती है. It hates Nicolaitans. निकुलीवाद से नफरत करती है. It hates Balaam. बलामवाद से नफरत करती है. It hates Jezebel. इजाबेल की शिक्षा से नफरत करती है. That is the nature of Elijah church. ये है स्वभाव किसका? एलिया वाली कलीसिया का. इट फाइट्स अगेंस्ट दीज थिंग्स. इन चीजों के विरुद्ध वो लड़ती है. नाउ इफ यू सी एंड गो इन द डेप्थ्स ऑफ निकोलाइटन. अगर आप निकुलीवाद की गहराई में जाके देखें. अभी तो मैं ऊपर ऊपर स्क्रैच कर रहा हूँ. आई मीन जस्ट द टॉप पार्ट, बट देन वी आर गोइंग डीपर लेटर ऑन. मैं ऊपर ऊपर तौर से देख रहा हूँ, लेकिन अगर जब हम गहराई में उतरेंगे आगे. नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड. सिट डाउन प्लीज. गॉड ब्लेस यू. कृपया बैठ जाइए. खुदा बड़ी बरकत दे आपको. यू वंडरफुल पीपल. आमेन. आप बहुत ही बढ़िया लोग हैं. Elijah, Elia, is a man to himself. एक ऐसा मनुष्य जो कि स्वयं में बना रहता है. No comparison. कोई भी इससे
कोई भी तुलना नहीं की जा सकती. A very different kind. एक बहुत ही फर्क किस्म. But Branham said, no compromise nature. Branham बताया कि इसका कोई भी समझौता करने वाला स्वभाव नहीं है. He never compromised with Ahab and Jezebel. Ahab और Isabel के साथ कभी भी समझौता नहीं करता. He is not polite with them. उनके साथ वो शांत स्वभाव में नहीं बोलता. In other words, दूसरे शब्दों में, Elijah Church will never be polite with sin. एलिया वाली जो कलीसिया है वो गुनाह के सामने, गुनाह के लिए कभी भी पोलाइट मतलब शांत नहीं होगी. It will scream against sin. गुनाह के विरोध में वो चिल्लाएगी. It will scream against Jezebel. इजाबेल के विरोध में वो चिल्लाएगी. Scream against the wrong. गलती के विरोध में चिल्लाएगी. And just before the rapture of Elijah. और ठीक एलिया के रैप्चर से पहले, he had to face a boycott. उसे एक बहिष्कार का सामना करना पड़ा. Yes, yes, my brother. When he had to run in the wilderness. जब उसको जंगल में भागना पड़ा. And Jezebel was after him. और इजाबेल उसके पीछे लग गई थी. I say now Jezebel is after that Elijah church. अब मैं कहूंगा कि इजाबेल उस एलिया वाली कलीसिया के पीछे है. And he left even his servant. और उसने उसके अपने दास को भी छोड़ दिया. And it became the squeeze was so strong. और दबाव इतना ज्यादा गहन हो गया. Elijah thought it is his death. एलिया ने सोचा ये इसकी मृत्यु है. The boycott was so strong. बहिष्कार इतना ज्यादा तीव्र था. Nobody was with him. कोई उसके साथ नहीं था. That's when angels came. ये वो समय है जबकि दूत आए. Gave him bread. उसको रोटी दी. Gave him water. उसको पानी दिया. And said, "Get ready." और उसने कहा तैयार हो जाओ. For the journey is great. क्योंकि यात्रा बहुत महान है. You are going to Horeb. तुम होरेब जा रहे हो. I'm making you ready. मैं तुम्हें तैयार कर रहा हूँ. For another ministry. एक और सेवकाई के लिए. Amen. Amen. To prophesy before kings and tongues and nations. ताकि तुम राजाओं और राष्ट्रों और भाषाओं के सामने नबुवत करो. Because his commission is just like John's commission. क्योंकि उसका जो ठहरा हुआ कार्य ठीक यूहन्ना के ठहरा हुए कार्य की तरह है. In that hour of squeeze. उस दबाव की घड़ी में. Now will there be a squeeze for the bride? क्या दुल्हन के लिए एक दबाव होगा? What was the third pull? तीसरा खिंचाव क्या था? Opening of the seals. मोहरों का खुलना. Remember the message? क्या संदेश याद है आपको? When Elijah came under the squeeze. जब एलिया दबाव में आया. Now that is now going to happen. अब ये अब होगा घटेगा. Listen carefully. ध्यान पूर्वक सुनिए. That's when God took him to a cave. ये वो समय जब खुदावंद उसको एक गुफा में लेके गया. A cave experience. एक गुफा का अनुभव. Amen. He heard a still small voice. उसने एक शांत धीमा स्वर सुना. What hearest thou, Elijah? एलिया, तुझे क्या सुन पड़ता है? Not the fire, not the earthquake. आग भूचाल नहीं. But that still small voice. लेकिन वो शांत धीमा स्वर. What doest thou here, Elijah? एलिया तू यहाँ क्या करता है? Now this is not Brother Branham. अब ये भाई ब्रैनम नहीं है. I'm talking about church. मैं बात कर रहा हूँ कलीसिया की. Church on Horeb. कलीसिया होरेब पे. Getting ready for another pull. तैयार हो रही है एक और खिंचाव के लिए. Carmel experience is over. Carmel experience is over. कार्मेल का अनुभव समाप्त हो गया. It's time for the rapture. अब ये समय है रैप्चर का. It's time to anoint some people. अब समय आ गया कुछ लोगों का अभिषेक करने का. It's time to become an anointed one. अब समय बन गया अभिषेक जन बनने का. Amen. Amen. It is at that time. इस समय ऐसा होगा. When the boycott came. जब बहिष्कार आया. He had to even leave his servant. उसको अपने दास को भी छोड़ना पड़ा. He couldn't even trust him. वो उस पे भी भरोसा नहीं कर सकता. Judas leaves. यहूदा स्क्रूति छोड़ के चला जाता है. Then the Son of Man is glorified. तब मनुष्य के पुत्र की महिमा होती है. God bless you, my brother. That servant had a different nature. उस दास का एक फर्क स्वभाव था. He was very pessimistic kind. वो एक बहुत ही pessimistic कहेंगे. निराशा से भरा हुआ आदमी था. वो नेगेटिव पुरुष था. When Elijah said, "Go and see what is there," जब एलिया ने कहा जाके देख वहां पे क्या है? कुछ नहीं. You see, ये एटीट्यूड बताता है आदमी का. एलिया भेज रहा है पश्चिम में देखने के लिए, क्या दिखता है तुझे? कुछ नहीं. ये एटीट्यूड बता रहा है इसका कि इसके अंदर एक नेगेटिव विचार है एलिया को लेके. हाँ जी. तुमने कहा कुछ नहीं है, तो एलिया ने कहा फिर से जाओ. कुछ नहीं. उन्हें फिर जाओ. कुछ नहीं. फिर जाओ.
कुछ नहीं, फिर जाओ कुछ नहीं, सात बार जाना था, फिर सातवीं बार, अरे एक छोटा सा बादल है. यू सी दैट वर्ड्स एंड हिज एटीट्यूड. आप देखिए वो जो उसके शब्द हैं और जो उसका स्वभाव है. He is not in the same frequency with Elijah. Oh, Elia wali frequency mein nahi hai wo. Ek chota sa haath jaisa badal. Elia ne kaha, tumne chota badal bola? Mujhe to ab bahut barish sunai de rahi hai. Bhari barish ki awaaz aa rahi hai. Yes. Ye farak hai. Amen. Elijah aur us servant mein. Elia aur das ke beech mein. Bride ko chote se badal mein barish dikh jati hai. Amen. Us dusre das ko kuch nahi dikh raha. Tumhe kuch dikhai diya? Kuch nahi. कुछ नहीं. उन्होंने फिर जाओ. तो ऐसे को जिसकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करती एलिया के साथ. अब इजाबेल पीछे पड़ गई. उसने बीरशिबा के जंगल में इसको पीछे छोड़ दिया. ना अब जाओ यहां से, बहुत ले लिया तुम्हें अपने साथ, तुम चल नहीं पाओगे मेरे साथ. तुम थे अच्छे दास, बड़ा अच्छी सेवा करी, टांग दवाई सब किया, लेकिन अब एक काम करो, अपना घर का रास्ता नापो, जाओ. तुम यहां चल पाओगे नहीं मेरे साथ. और चला भी गया सच में. जूडास लेफ्ट, यहूदा इस्करियोती छोड़ के चला गया. दैट्स अ टाइप, एक तस्वीर है. द जूडास एलिमेंट लीव्स द चर्च इन द आर ऑफ बॉयकॉट. यहूदा इस्करियोती वाला तत्व छोड़ के चला जाता है जब उस घड़ी में जबकि बहिष्कार होता है. दे कैन नॉट वॉक, वो साथ साथ चल नहीं सकते. यू सी एलिया की फ्रीक्वेंसी वाले जो होंगे वही एलिया के साथ चलेंगे. आमेन, आमेन. एलिया के साथ बैठ नहीं सकते, एलिया के साथ बात नहीं कर सकते, एलिया के समान सोच नहीं सकते. अरे भाड़ में जाओ यार, तुम्हें लेके घूम क्यों रहा हूं मैं अपने साथ. मेरे लिए तुम एक भार हो, भार. चलो यहां से. सुनमारी आपके हमेशा सूंड जैसा पपीते जैसा चेहरा बना रहता है. जब एलिया मुस्कुराए किसी बात को, ओए, उनका चेहरा वैसे का वैसे उस दास का. समझ मारी है? वो एलिया की मुस्कुराहट के साथ मुस्कुरा नहीं सकता, वो एलिया के एंथुसियाज्म को पहचान नहीं सकता, वो एलिया की फ्रीक्वेंसी पकड़नी. तो फायदा क्या ऐसे को लेके चलने का? अरे भाड़ में जाओ यहां से यार. बिल्कुल सच बात है. मीटिंग कहां चल रही है, तुम्हारा दिमाग कहां चल रहा है? अबे भाड़ में जाओ यहां से, कोई फायदा नहीं है तुम्हें साथ में ले जाने का. जाओ यहां से, अजीब तूमड़ जैसा चेहरा तुम्हारा, चल यहां से. माफ करिए मैं ऐसे शब्द बोल रहा हूं, मैं मुंह पे बोल रहा हूं. तुम्हारी बेटा फ्रीक्वेंसी मैच तो कर रही नहीं एलिया के साथ. एलिया को तो बारिश दिख रही है, तुम्हें एक छोटा बादल दिख रहा है. ये प्रॉब्लम है उस सर्वेंट के साथ जो एलिया की फ्रीक्वेंसी के साथ मैच नहीं कर पाएंगे, वो एलिया के साथ नहीं चल पाएंगे. वहां पर भी एक अलगाव हुआ और यहां पर भी एक अलगाव है. यीशु मसीह का भी रैप्चर से पहले जूडास को छोड़ना पड़ा. सच बात है, नहीं चल सकता भाई, नहीं चल सकता. बहुत चलाने की कोशिश करें वो नहीं चल पाएगा, वो जाएगा वापस 30 चांदी के टुकड़ों के चक्कर में. अब मैं ब्यूटी इस बात की है कि मैं प्रचार कर रहा हूं और अपनी आंखों से देखना ऐसा होगा. हाँ जी, ऐसा होगा. आमेन. और जिसमें होगा वो मदद भी नहीं कर सकता अपनी, क्योंकि मैंने कई पहली बोल दिया, प्रचार यहूदा स्कृति को पतरस नहीं बना सकता और पतरस को यहूदा स्कूति नहीं बना सकता. पतरस पतरस ही रहेगा, यहूदा स्कूति यहूदा स्कूति रहेगा. सरपेंट सीट गॉड सीट नहीं बनेगा, गॉड सीट सरपेंट सीट नहीं बनेगा. प्रचार तो केवल आपको प्लेस करेगा कि आप हैं कहां पे. क्या समझ में? आमेन. तो इसलिए जो मैं बातें बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए. वो सर्वेंट नहीं चल सकता, जिसकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करेगी वो नहीं चल पाएगा. आग वहां उतरेगी चाहे पांच हो, पांच आमेन, लेकिन हो एक दिल वाले. आमेन, आमेन. आग वहां उतरेगी, किसी का दिल वहां जा रहा है, किसी का दिल वहां जा रहा है. आप जरा ध्यान से पढ़ना वचन के उस हिस्से को. ओ माय, जब एलिया ने उस दास को भेजा, जब वो बाल के सारे नबी मार लिए, मेरे ख्याल में दास इसमें भी सेटिस्फाइड नहीं है. आपको इतना स्ट्रांग नहीं होना चाहिए. ठीक है वो दुश्मन है हमारे, और वचन से कहा था दुश्मनों से प्यार करो. नहीं तो हमारे दुश्मन जैसे बाल के पुजारी हैं, इन्हें प्यार करो, इन्हें खाना खिलाओ, ऐसे करके तुम उनके सिर पे अंगारे रखोगे, है नहीं?
यह है फ्रीक्वेंसी उस दास की। दास एलिया की आत्मा को नहीं पहचानता। ऐसों के लिए एलिया ये कहता है, भैया अब इजाबेल तो पड़ी है मेरे पीछे, बड़े प्यार से भगाया वैसे उसे, अब तू क्या मेरे साथ मरेगा बेटा? उसे पहले ही मरने का डर है। उन्होंने कहा, बेटा तू एक काम कर, तू लौट ले, अब मैं मरूंगा तो अकेला ही मरूंगा, अब तू जा। और एलिया के लिए मौत है ही नहीं। आमेन, आमेन, आमेन। जब उड़ेगा तो इस दास के साथ नहीं उड़ेगा, एलिशा के साथ उड़ेगा। जब पौलुस मकदूनिया जाएगा तो बरनबास के साथ नहीं जाएगा, सच है, सीलास के साथ जाएगा। जो एसोसिएट है वही चेंज हो गया, जो साथ साथ चलेगा वो बदल गया। जब लाइक फ्रीक्वेंसी के लोग मिलते हैं काम तब होता है। आमेन, समझ मारी आपके? आमेन। सो ये तो रही हिंदी में, आई एम कमिंग बैक टू इंग्लिश, वापस अंग्रेजी में आ रहा हूं। प्लीज सिट डाउन, गॉड ब्लेस यू। कृपया बैठ जाइए, खुदा बड़ी बरकत दे आपको। सो व्हेन द बॉयकॉट केम, सो जब बहिष्कार आया, मैं अभी देखिए एक आउटलाइन ले रहा हूं और घर जाके इसे लिखिएगा किसी पेपर पे, ये काम करिए, आपको होमवर्क दे रहा हूं ताकि आपको याद रहे कि आज क्या क्या बोला गया। ये एलिया की आउटलाइन है, रूपरेखा जो आज आपको दी जा रही है। आमेन। एलिया का रैप्चर किस बैकग्राउंड में हुआ था? आमेन। आप है मेरे साथ? आमेन। ऐसी एलिशा के साथ एक चिपक गया, उसका नाम था गेहाजी। फाइनली कोड़ी हो गई, मरा, है नहीं? सच है। सो ऐसे चिपक जाते हैं साथ साथ, लेकिन ये कहो कि बहुत लंबा चलेंगे, सॉरी नहीं चल पाएंगे। चलेगा वो जो उसी फ्रीक्वेंसी पे है जिस पे एलिया है, एलिशा है। तो ये जूडास इस्कैरियोट वाला पैसा लविंग और फेम लविंग और एलिया के फ्रीक्वेंसी को ना कैचिंग वाला आदमी, ये चल नहीं पाएगा, नहीं चल सकता। एलिया रिजॉइस कर रहा है, हालेलुया बारिश आ रही है, ये एक शक्ल देख रहा है, बारिश आ रही है, वैसे ही गंजा हो चुका है, बुजुर्ग आदमी, पता नहीं क्या हो जा रहा है, ऊपर से 400 और मार दिए, अब इजाबेल क्या करेगी कल सुबह हमारा। तो उसने, बेटे डर लग रहा है तो तू भाग ही जा, मैं तेरे को आज ईज कर देता हूं, कभी जाके जीजेबल से कहने कह देना मैं उसके साथ था ही नहीं। क्या ही समझ में है? ये सब चीजें मैं पढ़ रहा हूं जो लिखे के पीछे छिपा है। गॉड ब्लेस यू माय ब्रदर। तुम्हारी आपके इस आत्मा को पकड़ें, उस दास की जिसे अलग किया, जाओ, और जैसे ही अलग किया स्वर्गदूत आना चालू होगा। आमेन, आमेन। मारी आपके। आमेन। कमिंग बैक टू माय इंग्लिश, अंग्रेजी में वापस लौटते हुए, दैट इज एलाइजा चर्च, ये एलिया वाली कलीसिया है। एलाइजा चर्च, एलिया वी हैव टू फेस अ बॉयकॉट। एलिया वाली कलीसिया को सामना करना पड़ेगा एक बहिष्कार का। व्हेन अहाब एंड जेजेबेल विल आफ्टर हिम, जब अहाब और इजाबेल उसके पीछे पड़ जाएंगे। अमेरिका एंड वेटिकन, अमेरिका और वेटिकन joining together as World Council of Churches, एक साथ जुड़ मिलते हुए एक कलीसियाओं कलीसियाई संगठन, World Council of Churches बोल दो सबके, World Council of Churches के रूप में। And वो WCC will be against the bride, और WCC विरोध में होगी दुल्हन के। And when they will be hunting the bride, और जब वो दुल्हन का शिकार को ढूंढ रहे होंगे, hunt, I mean yes, God bless you. And Elijah is running, और एलिया भाग रहा है, the squeeze is on, दबाव बढ़ चुका है। At that time, उस समय God will change the ministry, खुदावंद सेवकाई को बदल देंगे। God calls Elijah, खुदावंद एलिया को बुलाता है, gives him bread, उसको रोटी देता है, gives him water, उसको पानी देता है। Elijah thought, एलिया ने सोचा, it means my death, इसका मतलब मेरी मृत्यु है। God is telling him, खुदावंद उससे कह रहे हैं, you are not going to die, तू मरेगा नहीं। You are going in the rapture. तू रैप्चर में जा रहा है। Don't worry, Elijah. एलिया तू चिंता मत करना। I know you, there's a squeeze on you. मैं जानता हूँ तेरे पर दबाव है। But I'm taking you out of that. लेकिन मैं तुझे उससे बाहर निकाल रहा हूँ। Come to Horeb. Horeb पे आ जा। Oh God bless you.
कम टू एरिजोना, एरिजोना में आ जाओ, कम बैक टू दैट सेम प्लेस, उसी स्थान पे वापस आ जा, वेयर आई मेट द एक्सोडस प्रॉफेट, जहां मैंने मेरी मुलाकात हुई थी उस निकासी वाले नबी से, And I brought a book. और मैं पुस्तक को लेके आया. And I brought a cloud. और मैं एक बादल को लेके आया. Now you Elijah Church. अब तू एलिया वाली कलीसिया. Come back to that same place. उसी स्थान पे वापस आ जा. The place of visitation. उस मुलाकात वाले स्थान पे. The place where I visited Moses. वो स्थान जहाँ मैंने मूसा से मुलाकात की. The place where I opened a book. वो स्थान जहाँ मैंने पुस्तक को खोला. The place where I brought thunders. वो स्थान जहाँ मैं गर्जनों को लाया. The place where I brought the cloud. वो स्थान जहाँ मैं बादल को लेके आया. I'm calling you to that place. मैं तुझे उस स्थान पे बुला रहा हूँ. 40 days, 40 nights. 40 दिन, 40 रात. In the strength of that food. उस भोजन के ताकत में होते हुए. Which the angels gave him. जो दूतों ने उसको दिया. He went to the mountain of Horeb. वो होरेब के पर्वत पे चला गया. Then he heard that voice. फिर उसने उस आवाज को सुना. What dost thou here, Elijah? एलिया तू यहाँ पे क्या सुनता है? Oh, I'm the only one left, Lord. ओ प्रभु मैं केवल एकमात्र रह गया हूँ. Don't worry, let me open the book for you. चिंता मत कर मैं तेरे सामने पुस्तक को खोलता हूँ. Watch the third pole. तीसरे खिंचाव को ध्यान से देख. Watch the third pole then. तब तीसरे खिंचाव को ध्यान से देख. In the hour of squeeze. उस दबाव के घड़ी में. In the hour of the boycott. उस बहिष्कार की घड़ी में. The book opened. पुस्तक खुल गई. Amen. The third pole operated. तीसरा खिंचाव कार्यान्वित हुआ. Amen. Don't worry, Elijah. एलिया चिंता मत कर. There are some more like you. तेरे समान कुछ और है. There are 7,000 more. 7,000 और बचे हुए हैं. This is God talking to an individual. ये खुदा है जो कि एक व्यक्तिगत से बात कर रहा है. तू ही नहीं है, तेरे समान कुछ और भी है. Amen. Hiding here and there. यहाँ वहाँ छिपे हुए हैं. Believing your message. जो कि तेरे संदेश पे विश्वास करते हैं. Who have not bowed to Jezebel. जो कि इजाबेल के सामने झुके नहीं. Now I want to tell you, Elijah. एलिया मैं तुझे बता देना चाहता हूँ. When this is all over. जब ये सब समाप्त हो जाएगा. I give you an anointing ministry. मैं तुझे एक अभिषेक वाली सेवकाई देता हूँ. Anoint Elisha. एलिशा का अभिषेक कर. Anoint Hazael. हजाइल को अभिषेक कर. Anoint Jehu. येहू का अभिषेक कर. I'll bring the end. Of Israel, I mean Ahab and Jezebel. Ahab aur Jezebel ka main ant lata hu. And I'll bring it through these kings. Aur in rajao ke marfat launga. What about you, Elijah? Elia, tere vishay mein kya? Then what happened to the Elijah church? Fir Elia wali kalisya ke sath kya hua? Just vanished. Gayab ho gaye. There's no mention of Elijah anywhere. Elia ka vivran ullekh baad mein kahin aur nahi hai. Then comes two wars. Fir aate hain do yudh. Then the third war. Fir teesra yudh. Ramoth-Gilead. Ramoth-Gilead. In the absence of Elijah. Aur Elia ki gair hazri mein. Another bright type. Ek aur dulhan ki tasveer. Micaiah. Micaiah. Amen, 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 amen. After that, और उसके बाद, second king, दूसरा राजा, first king's finishes, पहला राजा समाप्त हो जाता है, second king's begins, दूसरा राजा चालू हो जाता है, second ride, दूसरी सवारी, as a king, एक राजा के रूप में, as a chief, एक मुखिया के रूप में, on a white horse rider, सफेद घोड़सवारी करते हुए, in that chapter, और उस अध्याय में, Elijah sends fire, एलिया आग भेजता है, and destroys the people, और लोगों को बर्बाद कर देता है. And the king is asking a question. और राजा सवाल पूछ रहा है. Will I survive? क्या मैं बच जाऊंगा? Thou must prophesy against kings. Thou must prophesy against kings and nations. तुझे राजाओं और राष्ट्रों के विरोध में नबुवत करनी है. When a king asks him, जब एक राजा उससे सवाल पूछता है. What happens to me? मेरा क्या होगा? You are gone. तू चला जाएगा. You will be finished because you consulted the gods of Ekron. तूने अक्रोन के देवताओं से तूने कंसल्ट किया. That is 2 Kings chapter 1. ये दूसरा राजा पहला अध्याय है. Prophesying against kings and nations. राजाओं और राष्ट्रों के विरोध में नबुवत करना. Because now on Horeb he has eaten the book. क्योंकि अब होरेब में उसने पुस्तक को खा लिया है. God bless you my brother. Wonderful. And eating the book makes him a reflector. और जो पुस्तक का खाना है उसको प्रतिबिंबक बना देता है. He becomes a mirror. वो एक शीशा बन जाता है. Reflecting God. दर्पण बन जाता है. खुदा को दर्शाता है. प्रतिबिंबित करता है. He is in the chosen place. वो चुने हुए स्थान में है. Alone with God. खुदा के साथ अकेला. Now. और अब. The day arrives. वो दिन आ जाता है. When he is to be raptured. जबकि उसको उठाया जाना है रैप्चर में. He knows the day. वो दिन को जानता है. The day is not a mystery to him. वो दिन उसके लिए एक भेद के रूप में नहीं है. He knows the day when he will be gone. वो जानता है वो दिन जिस दिन वो उठा लिया जाएगा.
That day and hour is known by him. वो दिन वो घड़ी उसके बारे में वो जानता है. And what about Elijah Church? फिर एलिया कलीसिया के बारे में क्या कहेंगे? Elijah Church will know the day and hour. एलिया वाली कलीसिया उस दिन उस घड़ी को जानेगी. Matthew 24 will open for them. मोहब्बती 24 उनके लिए खुल जाएगा. Types will open to her. तस्वीरें उसके लिए खुल जाएंगी. Noah will open to her. लूथ उसके लिए खुल जाएगा. Lot will open to her. लूथ उसके सामने खुल जाएगा. Somewhere the date is hiding. कहीं पर दिन वो तारीख छिपी है. Somewhere the date is hiding in the Bible. Bible में कहीं पर था वो तारीख छिपी है. My God knows what I'm saying. मेरे खुदावन जानते मैं क्या कह रहा हूँ. But Elijah Church will get a revelation. लेकिन एलिया वाली कलीसिया को उसका मुकाशवा मिलेगा. The time has come. समय आ गया है. That the Son of Man should be glorified. मनुष्य के पुत्र की महिमा हो. Hallelujah. Hallelujah. Elijah knew the day he's going. एलिया जानता है वो दिन जिस दिन वो उठाया जाएगा. That girl knew when the Chicago boy is coming. वो लड़की जानती है कि शिकागो वाला लड़का किस दिन आ रहा है. Jesus knew when he's going. यीशु मसीह जानता है वो कब जा रहा है. Enoch knew when he's going. हनोक जानता है वो कब जा रहा है. और आप ना जाने कि आप कब जा रहे हैं. ऐसा हो नहीं सकता. 1 Thessalonians 5. पहला थिस्सलुनीकियों के पांचवां अध्याय. But ye are the children of light. लेकिन तुम रोशनी की संतान हो. That day will not come to you as a thief. वो दिन तुम्हारे लिए चोर की नाई नहीं आएगा. Because you are the children of light. क्योंकि तुम रोशनी की संतान हो. You will know. तुम जानोगे. You will know the time. तुम समय को जानोगे. How will you know the time? तुम समय को कैसे जानोगे? I'll give a very deep answer. मैं एक बहुत ही गहरा जवाब दूंगा. जवाब बाद में समझाऊंगा. By the voice of the sign. चिन्ह की आवाज की मार्फत. It will be a sign language. ये चिन्ह वाली भाषा होगी. Which will make clear to you the time of going. जो तुम्हें साफ करेगी जाने का समय. A sheep call. एक भेड़ वाली पुकार. Calling my sheep by name. अपनी भेड़ को नाम लेके बुलाते हुए. Leading them out. उनकी अगुवाई करते हुए बाहर. By the voice of the sign. ओ चिन्ह की आवाज की मार्फत. He will do something. वो कुछ करेगा. Not say it. उसको कहेगा नहीं. Do it. उसको करेगा. Behind that there is a sign. उसके पीछे एक चिन्ह है. A voice. एक आवाज है. The bride will hear it. दुल्हन उसको सुनेगी. And understand. और उसको समझेगी. Very simple. बहुत ही साधारण. And she'll understand. और वो समझ जाएगी. When she's ready to go. वो कब तैयार है जाने के लिए. Can you say amen? क्या आमीन कह सकते हैं आप? Amen. Elijah. Elia. Elijah's rapture. Elia ka rapture. Not in 1 Kings. पहले राजा में नहीं. He starts from 1 Kings 17. वो चालू करता है पहले राजा 17वें अध्याय से. 10:7. 10:7. God bless. That is where Elijah begins. Elijah church begins. ये वो स्थान है जहाँ से एलिया वाली कलीसिया का आगाज होता है. And goes to 2 Kings 2. और वो जाता है दूसरे राजा दूसरे अध्याय तक. In the second ride. दूसरी सवारी में. In chapter 2. दूसरे अध्याय में. And 2 is the number of fellowship. और दो संगति की गिनती है. 2 is the number of wings. दो जो है वो अंक है पंखों का. Hallelujah. Hallelujah. In 2 Kings 2. दूसरा राजा दूसरे अध्याय में. That's where Elijah is raptured. ये वो स्थान है जहाँ पे एलिया का रैप्चर होता है. In 2 Samuel the temple is completed. दूसरे शमूएल में मंदिर का निर्माण पूरा होता है. 1 Samuel. पहला शमूएल. 2 Samuel. दूसरा शमूएल. Sorry, 1 Kings. पहला राजा. I think 1 Kings is the one which has the temple. पहला राजा वो है जिसमें मंदिर है. 2 Kings. दूसरा राजा. 1 Kings ends with Elijah. पहला राजा समाप्त होता है एलिया से. It ends with Ramoth Gilead. समाप्त होता है रामोत गिलियाद से. But 2 Kings. लेकिन दूसरा राजा. It begins with the rapture. वो चालू होता है एक रैप्चर के साथ. Are you with me? क्या मेरे साथ हैं आप? Second ride. दूसरी सवारी. What is the time period of Elijah? एलिया का समय वाला सारणी कितना है? 1 Kings 17, 2 Kings 2. पहला राजा 17, दूसरा राजा पहला अध्याय. That is number 7. यह सात. 17 is indirectly 7. 17 जो है वो अगर देखें इनडायरेक्टली वो सात को दिखाता है. 10:7. 10:7. After 10:7 is 10:8. 10:7 के बाद 10:8 है. That is the beginning of Elijah. वो एलिया की शुरुआत है. And finishes in 2 Kings 2. अब वो दूसरा राजा दूसरे अध्याय में समाप्त होता है. 1:1 is 2. एक और एक मिलके दो होते हैं. Revelation 11. प्रकाशित वाक्य 11. Before that, उससे पहले, and here, और यहाँ पे, in between that time, इस समय के बीच में, between the Gentile prophet, एक अन्य जाति नबी, and the Jewish prophet, और यहूदी नबी के बीच में, there is a bride, एक दुल्हन है, and she vanishes in silence, और वो सन्नाटे में गायब हो जाती है, of the seventh seal, सातवीं मोहर के, Hallelujah, Hallelujah.
And Elisha and Elijah come together. जब एलिया और एलिशा एक साथ आते हैं. Resurrected saints. पुनरुत्थानित संत. And the living ones. और जीवित संत. When the two wings come together. जब दो पंख एक साथ आ जाते हैं. That's when the living are brought in the rapture. ये समय है जबकि वो जीवित जो है वो रैप्चर में लेके आए जाते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Can you say amen? क्या आमीन कह सकते हैं आप? Just before that. ठीक इससे पहले. A boycott. एक बहिष्कार. A squeeze. एक दबाव. A third pull. एक तीसरा खिंचाव. Opening of the book. पुस्तक का खुलना. Revealing of the names. नामों का प्रकटीकरण. And then. और तब. Elijah vanishes. एलिया गायब हो जाता है. If you follow the sequence. अगर आप क्रम को ध्यान पूर्वक देखें. I'm not showing you Malachi 4. मैं आपको मलाकी 4 नहीं दिखा रहा. Now I'm showing you Elijah church. अब मैं आपको दिखा रहा हूँ एलिया वाली कलीसिया. This message is new now. अब ये संदेश नया है. I'm not showing Brother Branham. अब मैं भाई ब्रैनम को नहीं दिखा रहा. I'm showing Elijah church. मैं एलिया वाली कलीसिया को दिखा रहा हूँ. Will there be a boycott? क्या एक बहिष्कार होगा? Amen. पक्की तौर से. The Branham said, "What's the third pull then?" भाई ब्रैनम का कि ध्यान पूर्वक उस समय तीसरे खिंचाव को देखना. And what a time for this message to come. और क्या समय है इस संदेश का आने का. First meeting, Brother Titus. पहली सभा भाई टाइटस ने लिया. Bring the 5 instances of third pull. तीसरे खिंचाव के 5 अनुभवों को लेके आए. In I have heard, now I see. उस संदेश में मैं सुनता था लेकिन अब मैं देखता हूँ. Creation of squirrels. गिलहरियों की सृष्टि. Resurrection of the little fish. छोटी मछली का जी उठना. All those things. वो सब चीजें. First meeting. पहली सभा में. Second meeting. दूसरी सभा में. Rapture of Elijah. एलिया का रैप्चर. God bless Third you. Third pole. तीसरा खिंचाव. In the hour of the squeeze. दबाव वाली घड़ी में. Now catch the mystery. अब भेद को पकड़िए. God doesn't just speak like that. खुदावंद यूं ही नहीं बोल देते. You have to be very careful what he's saying. आपको बड़ा सतर्क होने की जरूरत है वो क्या कह रहे हैं. Let these messages not be common for you. ये संदेश आपके लिए साधारण और सामान्य ना हो. Go home, make notes, sit down. घर जाइए, नोट्स बनाइए, इसको लिखिए. Think again. दोबारा सोचिए. मैं आज इतना ही बोलूंगा आज. I'm not going to go more because I'm a little tired today. कि मैं थोड़ा थका हूं, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा. But I just want to tell you. लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ. Go home. घर जाइए. Make notes. Notes बनाइए. Write lines. पंक्तियाँ लिखिए. Remember what was said. याद करिए क्या कहा गया था. Think again and again. दोबारा और दोबारा सोचिए. God will open more. खुदा और खोलेंगे. Think on the nature of this man. इस मनुष्य के स्वभाव के ऊपर सोचिएगा. Think on your nature. अपने स्वभाव के बारे में सोचिए. Now does your nature match his nature? क्या आपका स्वभाव उसके स्वभाव के साथ मिलता है, मेल खाता है? If not, अगर नहीं, then pray, Lord. तब प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु. Give me that nature of Elijah. मुझे एलिया वाला स्वभाव दे दे, Lord. But Branham said, you know, it was the spirit of Christ. भाई ब्रैनम बताया, आप जानते हैं ये मसीह की आत्मा थी. So you get that spirit of Christ in you. आप मसीह की आत्मा आपके अंदर आ जाए. Turn your eyes on Jesus. अपनी आंखें यीशु की ओर मोड़ लें. You fall on his wonderful face. उसके अद्भुत चेहरे की ओर देखें. And the light of the world will seem as nothing. और इस जगत की रोशनी कुछ नहीं रहेगी आपके सामने. Jesus, draw me closer. यीशु मुझे करीब बुला लें. Draw me close to you. अपने करीब मुझे बुला लें. Let the light of this world fade away. इस संसार की रोशनी बिल्कुल फेड हो जाए, खत्म हो जाए. I desire to worship and obey. और मेरी इच्छा है कि मैं आज्ञा का पालन करूं और आपकी उपासना करूं. Do you like love to sing that song tonight? क्या आज रात्रि उस गीत को गाना चाहेंगे आप? That is the nature of Elijah actually. ये एलिया का स्वभाव है वास्तविक रूप में. Just draw closer to Jesus. यीशु मसीह के करीब बढ़ते जाना. That's right. Just closer to him. बस उसके करीब अधिकाई से. अब क्या होगा, मीटिंग खत्म होगी, कार में बैठेंगे, बातें चालू हो जाएंगी. अच्छा कल क्या करना है, अच्छा वो दाल कैसी बनी, आज क्या बना है. बहनें मुस्कुराती हैं, भाई भी कुछ मुस्कुराते हैं, क्योंकि ये होता है, ये होता है. और तब आप भूल जाते हैं कि मीटिंग में क्या बोला जा रहा था. सच बात है. कितनी जरूरत है कि आज सोचें, क्या मैं एलिया, यीशु, हनोक के समान हूं? दावा तो भरता हूं रैप्चर का, लेकिन जिनका हो चुका क्या उनका नेचर मेरे पास आया? इट्स सो इंपॉर्टेंट ब्रदर. बहुत ही जरूरी है मेरे भाई. अगर खुदा ने किसी का रैप्चर किसी ग्राउंड्स में तब किया, अगर कोई और उसी ग्राउंड्स को मीट करे तो क्या उसका नहीं होगा? बिल्कुल सच बात है, बहुत साधारण है. जीसस ड्रॉ मी closer, Lord, to you. Let the light of this world just fade away.
the Lord to you. For I desire to worship and obey. O Jesus, draw me close. Just fade away. Jesus, draw me close. Close the Lord to you. For I desire to worship and obey, for I desire to worship and obey. As we come to you tonight, sweet loving Lord Jesus, प्यारे प्रभु यीशु मसीह, जैसे हम आपके करीब में आते हैं, in your presence, Lord, आपकी उपस्थिति में, that was the commandment for the bride, ये थी आज्ञा दुल्हन के लिए, that she should lay in the presence of the son, कि वो उस पुत्र की उपस्थिति में पड़ी रहे, ripen, ताकि वो पक जाए, oh God, ओ मेरे खुदावन, this is what the bride would be doing now, यही तो दुल्हन इस समय करेगी, just lay in your presence, आपकी उपस्थिति में पड़ी रहेगी. That is what Elijah done. यही तो एलिया ने किया. Give me that grace tonight. आज रात्रि मुझे अनुग्रह दें. I may get out of my foolish ideas and things. कि मैं अपनी मूर्ख विचारधारा से उन चीजों से मैं बाहर निकल जाऊं. And not waste my time with this world. और इस संसार के समय के साथ अपना समय बर्बाद ना करूं. But just get alone with you, Lord. लेकिन आपके साथ अकेला हो जाऊं. Just you, केवल आप, केवल आप. Give me that grace tonight. आज रात्रि मुझे वो अनुग्रह दे. Give all of us that grace, Lord. हम सबको वो अनुग्रह दे प्रभु. To talk with you. ताकि आपसे बातचीत करें. Live with you. आपके साथ रहें. Have a relationship with you. आपके साथ एक संबंध बनाएं. Oh Lord, and maintain that. और प्रभु उसको बनाए रखें. Maintain that walk. उस चाल को बनाए रखें. Oh God, we so much cherish your presence. Oh खुदावंद, आपकी आपकी मौजूदगी बहुत पसंद करते हैं प्रभु. And we pray tonight, Lord. और आज रात्रि हम प्रार्थना करते हैं. Give us that nature of Elijah. हमें वो एलिया वाला स्वभाव दे दें. Your nature, Lord. प्रभु आपका स्वभाव. Just was in communion with the Father. जो कि पिता के साथ लगातार एक संगति में बने रहे. And it was said by the prophet. और नबी के मार्फत ये कहा गया. By you, in fact, Lord. आपके मार्फत कहा गया. That the unity which existed between the Father and the Son is now to exist between the groom and his bride. कि वो जो समानता और जो समानता जो कि संगति पिता और पुत्र के बीच में थी, अब वो रहेगी दूल्हा और दुल्हन के बीच में. I pray, Lord, tonight. आज रात्रि में प्रार्थना करता हूँ प्रभु. Give us that oneness. हमें वो एकता दे दें. May you and I be one. आप और मैं काश एक हो जाएं. One in mind. विचारों में एक. In soul, in spirit, and finally one in body. और देह में भी एक हो जाएं, आत्मा और प्राण में भी. Finally we'll be one in body one day. और आखिरकार एक दिन हम देह में भी एक हो जाएंगे. But now this is a oneness in the spirit and in the soul. और अब ये समय आत्मा और प्राण की एकता है. Oh Lord, let that oneness happen. ओ प्रभु, ये एकता हो जाए. You know, walked with you. हरोग आपके साथ चलता रहा. In his own world. अपनी ही दुनिया में. Oh God, give me my world. ओ खुदा, मुझे मेरी दुनिया दे दे. Give us our own world. हमें अपनी दुनियाएं दे दे. A world of perfect faith. एक ऐसी दुनिया जो कि सिद्ध विश्वास वाली दुनिया. Oh, we pray for it tonight. ओ आज रात्रि हम इस बात के लिए प्रार्थना करते हैं. Oh, we pray for it tonight, Lord. ओ हम इसके लिए प्रार्थना करेंगे आज रात्रि, Lord. Have mercy, Lord, and hear our prayer, please. ओ प्रभु, दया करे और हमारी प्रार्थना को सुने. Oh, we ask it in the name of thy Son, our Lord and Savior Jesus Christ. क्योंकि आपके बेटे प्रभु यीशु मसीह के नाम में इस प्रार्थना विनती को मांग लेते हैं. Amen and amen. और आमीन. आए हमारे बाप, आप जो आसमान में हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए, आपकी मर्जी आसमान में पूरी होती है, जमीन पर पूरी हो. हमारे रोज की रोटियां हमें बख्श दें,
जिस तरह माफ करते हैं आप मैं कसूर को माफ फरमाए, मैं आजमाइश ना पड़े दें, प्राइस बचाए, बादशाही कुदरत जलाल हमेशा आपका ही है। आमीन, आमीन, आमीन। शालोम, शालोम, गॉड ब्लेस यू। As I take the attendance. Hallelujah. Abhilash Masih, Abhinav Das, Abner Martin, Aditya Thomas, Alan Gomes,